Yes, I want to ask something. Can I? Yeah, ask. Yes. I have went back yesterday and heard the conversation in Twin Flames, which you have had a recording in the YouTube. But I think Twin flame, 1 minute, Amrita. Twin flame topic we are going to be talking today evening, so let's not use this time for that. sure. Okay, and Yeah. one I have question related to that. Ask. Okay, ask that in the evening. So we are doing that at 6 o'clock. Sure. Okay. Okay. Thank you. No problems. So yes, so what was the topic, Ananka? Can you start the conversation for today? Sure. Yes, so the topic was for today was on dating and what are the dating rules, and everybody was I guess Ishita had asked this question, but other people also had supported her on this question that they also feel the same way. So the question was about dating and how do we find the thin line between getting to know someone. Just a moment. I'm sorry, guys. It was my mom back there. Yes, so she had asked a question that she cannot be her authentic self or vulnerable too easily in the relationship has not worked for her either. So what kind of rules we can follow while we are dating? At what time? What is the thin line when we open up with people and when we don't? So how do we take it forward? And the second thing which Ishita was talking about, that masculine is a chaser and feminine is a receiver. So and that doesn't translate. Does it translate directly to men and women, or is it okay for women to initiate conversations? How the man will judge, and that's what the topic was. So basically, today we'll be talking about dating roles. Okay. Kavita, can you please mute yourself? There's a background noise. Or Anamika, you mute her. Just a moment, I'm not able to mute here. Just Kavita, please mute yourself. There is background Yeah, noise it's from your done. side. It's done. Okay, Right. so see, this question itself that you guys are asking, first let's even validate this question itself. As we say, many times we have said this, ki लाइफ में इट्स नॉट अबाउट कि क्वेश्चन आ गया तो उसका आंसर चेज करना है. तो कई बार जो होते हैं क्वेश्चन ही इनवैलिड होते हैं, तो पहले हमको क्वेश्चन को भी एक बार वैलिडेट कर लेना चाहिए कि उसके आंसर को चेज करने की जरूरत भी है या नहीं है. सो नाउ अंडरस्टैंड दिस थिंग कि यू यू हैव कम, व्हेन आई से यू आई एम टॉकिंग टू ऑल ऑफ यू एंड नॉट एनी पर्टिकुलर पर्सन एज वेल एज पीपल हु विल बी लिसनिंग टू दिस रिकॉर्डिंग. So when you go through a problem in life, जब आपकी रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम्स और वो सब थी, when you experience this running, chasing kind of scenario and all that, वो कौन से सिनारियो था, वो किस सेटअप में था, वो सेटअप क्या था? उस सेटअप में यू आर ऑल्सो गोइंग थ्रू योर ओन इमोशनल वूंड्स एंड द अदर पर्सन वॉज ऑल्सो गोइंग थ्रू द इमोशनल वूंड्स, राइट? वो सेटअप था, उस सेटअप का वो आउटकम है. जब दो लोग एंग्शियस, प्री ऑक्यूपाइड, फियरफुल, अवॉइडेंट, डिसमिसिव, अवॉइडेंट, इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में हैं, तो ये होता है. अब आप यहाँ आ गए हो इस क्लब में, ठीक है? अभी इस क्लब में आप बीच में हो ना, तो आप अभी कुछ लोगों ने अपने इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पे काम कर, कुछ लोग क्या सभी ने कर दिया है, क्योंकि नाउ वी हैव मेड द वर्कशॉप मैंडेटरी.
So every person in this group has at least taken the first step, which is knowing about their insecure attachment step. ये तो आपको अभी clarity आ गई है. इस club में आने से पहले most people didn't have that clarity. तो अभी इतनी तो ये तो आ गई है. So तीन steps हैं इस healing process के that we have already explained to all of you. तीन steps लेने हैं to get to that point from insecure to secure attachment style. अभी many people are in between. Many people are working on themselves. But again, the objective is to move into a secure attachment style space. सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल स्पेस में पहुंचने के बाद भी अगर क्वेश्चन यही रनिंग चेजिंग का ही पूछ रहे हो तो इज दैट स्टिल वैलिड क्वेश्चन, पहले आस्क योरसेल्फ दैट. क्योंकि वो क्वेश्चन आ रहा था इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल के कॉन्टेक्स्ट में उस स्पेस से. वो स्पेस ही हमने एड्रेस कर ली है और हम दूसरी स्पेस में पहुंच चुके हैं, दूसरा इंसान दूसरी स्पेस में पहुंच चुका है. तो ये अगर अभी भी रनिंग चेजिंग हो रही है तो फिर कहाँ हुआ वो, फिर कहाँ मूवमेंट हुई इनसिक्योर टू सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल. तो अभी भी तो फियरफुल अवॉइडेंस या एंग्शियस प्रीऑक्यूपाइड, अभी भी तो कुछ तो बचा हुआ है ना उसका, तो वो करने की जरूरत है ना. क्वाइट पॉइंट इज कि जब वो निकाल दिया, इफ यू आर नॉट फियरफुल अवॉइडेंट एनीमोर, इफ यू आर नॉट एंग्शियस प्रीऑक्यूपाइड एनीमोर, इफ द अदर पर्सन इज नॉट दैट एनीमोर, तो रनिंग चेजिंग कहाँ बचा फिर, तो क्वेश्चन कहाँ बचा लिया. Can I say something? Yes. My question was more about man and woman का dynamic कैसे रहता है. वो मैंने सुना है बहुत लोगों से advice, इसलिए आप लोगों से भी जानना चाहती थी कि men make the first move, men initiate the conversations and women are supposed to just receive and then participate. उस हिसाब से मैंने chasing और receiving का question पूछा था, not from नहीं, वो दोनों ही चीजें अलग हैं, वो दोनों चीजें अलग हैं. आपने बहुत दो अलग अलग चीजों को कनेक्ट करके क्वेश्चन पूछा पहली बार, क्योंकि अगर इफ मेन आर आस्किंग और वीमेन आर वेटिंग एंड ऑल दैट हैज गॉट नथिंग टू डू विद रनिंग और चेजिंग, दैट कुड बी जस्ट अ ट्रेडिशनल और कल्चरल थिंग ऑल्सो. तो ये बिल्कुल ही गलत कनेक्शन था पहली बार. तो ये क्वेश्चन तो फिर और भी ज्यादा इनवैलिड हो गया उस एंगल से. तो इट्स ओनली कल्चरल, इट्स नॉट बायोलॉजिकल. No, it's not biological at all. Why would it be biological? So women can also make the first when move? You women do make the first move can also the to hai hi nahi. See, again coming from this point ki can we also do this, can this also do this, it this these questions itself are an indication ki abhi bhi insecure attachment style khatam nahi hua hai. Kyunki insecure attachment style person does not operate from gender awareness anymore. तो अभी भी अगर वो gender awareness की angle से ही question आ रहे हैं, okay, if those questions are coming because you believe in that, because this is your value system, फिर कोई problem ही नहीं. अगर आप secure attachment style में हो, लेकिन आप ये believe करते हो और ये आप चाहते हो कि कोई गाय आके ही मुझको प्रपोज करे या वो करे, ये आप चाह रहे हो, ये आप चूज कर रहे हो, ये आपके ऊपर थोपा नहीं गया है, ये किसी ने बोला नहीं है कि ऐसा है ऐसा होना चाहिए, ये आपने खुद से चूज किया है, तो फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है. लेकिन अगर आप पे ये थोपा गया है और आपको ये पता था कि ये मेरे पे थोपा गया मैंने, तो सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में आने के बाद ये सारी लेयर्स उतर जाती है अपने आप. ये अगर नहीं उतरी है तो दैट इटसेल्फ इज एन इंडिकेशन कि अभी भी इनसिक्योर अटैचमेंट की कुछ ना कुछ परत तो चढ़ी हुई है, अभी और काम बाकी है. क्योंकि ये जब उतर जाती है उसके बाद से व्हेन यू रिकॉग्नाइज द राइट पार्टनर देन इट्स नॉट अबाउट यू वेटिंग. फिर ये वेटिंग गेम नहीं चलता है, फिर ये चेजिंग रनिंग गेम नहीं चलता है. फिर यू रिकॉग्नाइज एंड टू पीपल जस्ट मूव ऑन वेरी सीमलेसली. आपको पता भी नहीं चलेगा कब वो दो लोग आगे भी बढ़ गए. उसमें वो पूछना रनिंग चेजिंग दिस दैट ये तो दिखता ही नहीं है, तो होता ही नहीं है, एकदम सीमलेसली चीजें आगे बढ़ जाती हैं, पता भी नहीं चलता. मेरा एक और रीजन था ये क्वेश्चन पूछने का कि
मेरे को जो एडवाइस मिलता है लोगों से, तो कहते कि अगर इफ द बॉय इज नॉट इंटरेस्टेड वो ही विल टेक अ बैक सीट एंड यू मे लाइक द बॉय एंड यू मे गो अहेड एंड मेक द मूव्स एंड ही मे इवन रिस्पॉन्ड टू देम, बट बहुत बाद में पता चलेगा कि वो इंटरेस्ट ही नहीं था और वो डायनेमिक्स ही अलग हो जाता है कि वो दैट गर्ल इज वर्किंग आउट ऑफ हर मैस्कुलिन एनर्जी मोर देन व्हाट इज रिक्वायर्ड. वो कौन से लोग हैं जो आपको ये सब चीजें बताते हैं? ये बहुत सारे किताबें वगैरह मैंने पढ़ी है ऑन डेटिंग, तो इसलिए मैंने वहां से पिकअप किया ये सब. तो पता नहीं ये सब सही है या गलत, कभी कभी रेलेवेंस लगता है मुझे. हाँ तो आप भी कनेक्ट करने की कोशिश करो ना इन चीजों को. सो लेट्स रिविजिट दिस. आपने अनस्टक तो किया ही था जी, राइट? उसमें हमने सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल के 5 क्वालिटीज बताई थी. डू यू रिमेम्बर देम? सारे याद नहीं है. देयर इज बिलीव इन इंटरडिपेंडेंस दैट आई रिमेम्बर. और बाकी याद नहीं आ रहे मुझे अभी. तो ये आपको याद रखने पड़ेंगे ना, दैट इज द थिंग. आपको याद नहीं आ रहे तो आपको हमने जो वीडियो का लिंक दिया आप दोबारा देखो. ये आपको याद रखना पड़ेगा. क्यों याद रखना पड़ेगा? इसका रीजन भी मैंने लास्ट टाइम सपोर्ट कॉल में यू वर नॉट देयर, ठीक है? तो लास्ट टाइम मैंने इसका रीजन भी बताया था कि अगर आपको ये चीज ये क्वालिटी याद ही नहीं है, अगर आपको पता ही नहीं है कि एंड गेम क्या है, तो आप टेस्ट कैसे करोगे कि आप इनसिक्योर से सिक्योर में शिफ्ट हो गए या नहीं हो गए? कैसे पता चलेगा? याद रखना जरूरी है. तो आपको ये 5 क्वालिटीज मिनिमम काइंड ऑफ गॉट द एसेंस ऑफ, याद नहीं है डिटेल में, बट या हां. तो अब दोबारा से आप एक बार देखना उसको. आई विल गिव यू द पॉइंटर्स, लेकिन I would like you all to listen to this because ये ध्यान में रखना पड़ेगा हमेशा के लिए. ये कोई कोर्स नहीं था कि एक बार पढ़ लिया और हो गया. ये ध्यान में रखने वाली चीजें, अवेयरनेस में रखने वाली चीजें, क्योंकि आगे बढ़ते हुए आपको हर समय इसको टेस्ट करना पड़ेगा कि मैं कितना वहां तक पहुंची, कितना ये हो रहा है. तभी तो पता चलेगा ना सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में. अदरवाइज यू टेल मी, एनी ऑफ यू टेल मी, अगर आपको मालूम ही नहीं है कि वो क्या है, वो जगह क्या है जहां पहुंचना है, हाउ विल यू नो यू रीच्ड? ये तो लाइफ भर की जर्नी चलती रहेगी. फिर आपको तो पता ही नहीं कि पहुंचना कहाँ था, डेस्टिनेशन की डेफिनेशन ही नहीं है, तो घूमते रहो. सो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट thing, so 5 points that we talked about was ki secure attachment style person is someone who has accepted all their sides, the good, the bad, the ugly. They are good with everything. They have accepted everything. Acceptance doesn't mean ki ab wo uthke kuch karenge nahi uske bare mein. Acceptance ka matlab hota hai ki usse fight karna band kar diya hai. Usse fight karna ye band kar diya hai ki मान लो आपने अपनी कोई वीकनेस देखी, तो भगवान ने मेरे को ऐसा क्यों बनाया, मेरे पेरेंट्स से मुझको ये आया, ये हुआ वो हुआ, फाइट करनी छोड़ दी उस चीज से. ये क्यों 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 वाले क्वेश्चंस ड्रॉप कर दिए, ऐसा क्यों मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, यही क्यों हुआ, ये क्यों हुआ, वैसा क्यों हुआ, ये सारे क्वेश्चंस ड्रॉप कर एक्सेप्टेड कि ये अब ऐसा है. और उसका मतलब ये नहीं है कि अब उन वीकनेसेस के ऊपर वो काम नहीं कर, उसका मतलब होता है कि हमने वो फाइट करनी बंद कर दिया और वो एनर्जी हमने अपने काम के ऊपर लगा दी है. दैट इज व्हाट दिस मींस. सो पीपल आर स्टक इन दैट मोड ओनली कि आई एम लाइक दिस बिकॉज ऑफ माय मदर वुंड्स, बिकॉज ऑफ माय फादर वुंड्स, उनकी वजह से ये हुआ, उसकी वजह से, मेरे चाचा की वजह से, मेरी दादी की वजह से, मेरे नाना की वजह से ये हुआ वो हुआ. मेरी फाइटिंग उधर चल रही है, अपने ऊपर कुछ काम हो ही नहीं रहा, उससे कुछ मिल नहीं रहा है, उससे सिर्फ विक्टिमाइजेशन हो रही है. दैट्स ऑल. जस्ट कीप रिमाइंडिंग योरसेल्फ कि मैं कितना बेचारा हूँ, ये सब कितना होता है मेरे साथ, तो उसमें कुछ काम नहीं हो रहा है. दैट इज अ साइन ऑफ अ एंग्शियस प्रीऑक्यूपाइड पर्सन. दिस इज हाउ एन एंग्शियस प्रीऑक्यूपाइड पर्सन विल टॉक टू देमसेल्व्स एंड टू अदर्स. अ सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पर्सन विल नॉट टॉक लाइक दिस बिकॉज उन्होंने उस चीज को एक्सेप्ट कर लिया कि ये रियलिटी है,
अब वो उन्होंने वो बातें करनी वो बंद हो गई है, कर नहीं दी है, वो हो गई है, क्योंकि उनको उनको लग ही नहीं रहा है। एक बार एक्सेप्टेंस आ गई तो उसको उस पर उनको एनर्जी लगाने का कुछ वो आ ही नहीं रहा है कि इस पर अभी एनर्जी लगानी। तो अब एनर्जी हमको वो जो एनर्जी में इस पर फाइट करने में लगा रहा था वो मैं अपने काम करने के ऊपर लगाऊ। सो द पर्सन हु हैज एक्सेप्टेड ऑल देयर गुड अगली बैड साइड्स एंड एवरीथिंग इज वन हु हैज मूव्ड इनटू द सिक्योर अटैचमेंट स्टेट्स। Then this comes hand in hand with a person who has also balanced their divine feminine and divine masculine energy. Again, I'm not going to go in details of it. Video mein already sab kuch explained hai. Main sirf high level pe points yahan pe highlight kar raha hu, kyunki aap log bhul gaye ho, isliye main just remind kar raha hu. Revision ho rahi hai, main woh detail mein nahi jaunga. So divine feminine, divine masculine energy ka balance. Phir interdependence ki humne baat. अगर ये पॉइंट आप ध्यान में रखो, ठीक है, अगर ये चार पॉइंट जो मैंने बोले अगर ये भी ध्यान में रखते हो, अब ये ध्यान में रखने के बाद मुझको ना वापस से जो आपने अभी थोड़ी देर पहले ये बोला था ना कि वो ऐसा है, वो इंसान ये कर दिया वो कर दिया, अब मेरे को वापस से उसका आंसर खुद दो ये ध्यान में रखते हुए कि क्या वो इंसान सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल स्पेस में है जो इस तरह से रिस्पॉन्ड कर रहा है? नहीं है तो फिर तो आपका आंसर हो गया ना। अगर वो अगर सिक्योर में नहीं है, इनसिक्योर में है, तो इनसिक्योर में तो रनिंग चेजिंग ऑल दैट चलेगी ही। तो अगर आप भी वो गेम खेल रहे हो, अगर आपको भी वो गेम खेलने में मजा आ रहा है, तो आप भी कहां निकले हो फिर? नहीं, मजा नहीं आ रहा है, पूछा ना। हाँ, तो सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल जो इंसान होता है वो इन चीजों को रिकॉग्नाइज करेगा, प्ले नहीं करेगा, पार्टिसिपेट नहीं करेगा, रिकॉग्नाइज करेगा, क्योंकि उसको पता है दुनिया में ऐसा होता है, ऐसे लोग हैं। यस, तो आप इस चीजों को रिकॉग्नाइज करोगी, एक्नॉलेज करोगी, एक्सेप्ट करोगी, बट यू विल नॉट पार्टिसिपेट, क्योंकि ये गेम आपका है नहीं, ये गेम कभी था। सो व्हेन वी टॉक अबाउट ट्रांसेंडिंग द स्टेज, ट्रांसेंडिंग दैट स्टेज डजंट मीन दैट यू हैव लेफ्ट इट। ट्रांसेंडिंग एनीथिंग मीन्स यू आर नॉट बॉदर्ड बाय इट एनीमोर, अभी आप उसमें अटकते नहीं। So when you have transcended that state, that means कि आपको आसपास होते हुए दिखता है, लोगों को करते हुए आपको दिखता है, लेकिन आपको कुछ बॉदर नहीं होता है, क्योंकि आपको पता है कि ऐसा होता है। This is how insecure attachment style people behave. तो हाँ, अब बहुत ज्यादा देखने को मिल रहा है, हर तरफ ये देखने को मिल रहा है, then that is showing you another reality of this world, कि ये कितने vast level that it has become a pandemic. वो भी एक reality है। उसी reality को address करने के लिए ही तो हमने ये club start किया है ना। That is the whole point, that is the whole value proposition of this thing, कि लोगों को, लोग ये बोलते थे कि हमको मिलते नहीं है ऐसे लोग, हम कहाँ जाके कनेक्ट हो, हम कहाँ जाके ढूंढे, कैसे कैसे मिलेंगे, ये तो ऐसा भूसे के ढेर में से सुई ढूंढने वाले जैसा है। उसी रीजन से ही तो ये क्लब स्टार्ट किया ना, एंड यू कैन ऑल सी कि हाउ कितना स्लो पेस से ये क्लब ग्रो हो रहा है। दैट इटसेल्फ इज शोइंग यू द रियलिटी ऑफ दिस सोसाइटी, इससे ज्यादा मैं बता नहीं सकता हूँ कुछ। हमारे पास डेली के कम से कम नहीं तो 100 से ऊपर रिक्वेस्ट आती है क्लब ज्वाइन करने के लिए। अगर अभी हम इसको ओपन कर देना, ओपन फॉर ऑल एनी वन टू ज्वाइन विदाउट इवेल्युएटिंग और विदाउट एनीथिंग, आज की डेट में अभी दो महीने हमको है, अभी तक हमारे पास 10,000 लोगों से ऊपर हो चुके होते इसके। हमारे पास डेली की ऐसे धड़ल्ले से रिक्वेस्ट आती है ज्वाइन करने के लिए। तो दिस इटसेल्फ इज शोइंग यू ना, दैट्स द रियलिटी, दैट्स द फैक्ट ऑफ द सोसाइटी। तो ये तो एस्टेब्लिश हो चुका है ना। तो अब कहीं ना कहीं हमको इस चीज को एक्सेप्ट करके ये देखना है कि अब हमें क्या करना है।
क्योंकि ये तो ऐसा ही है, नहीं मिलते इतने आसानी से लोग, इतने आसानी से मैच्योर लोग नहीं मिलते आपको। ऐसा रैंडमली उठा के एक पत्थर भी फेंकोगे तो जिस इंसान को भी जाके लगेगा वो इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल नहीं होगा। इट इज जस्ट द फैक्ट ऑफ टुडेज वर्ल्ड। तो अब हमें, अब हम जब भी इंटरेक्ट करते किसी के साथ, हम ये पढ़ते वो पढ़ते बुक्स पढ़ते, इनफैक्ट बुक्स तो छोड़ो, अभी अनामिक का हम कोई वो देख रहे थे ना प्रोग्राम, कौन सा देख रहे थे, वो एक वो लियो लियो वाला देख रहे थे ना, जिसमें ही वाज टॉकिंग अबाउट, जो हम भी वही बात कर रहे थे। या आई वाज जस्ट रिमेंबरिंग दैट व्हाइल यू वर टॉकिंग। हां हां, तो मतलब ये इतना, ये इतनी बड़ी मार्केट है, सोचो ये इतनी बड़ी मार्केट है कि इंस्टेड की इसको एड्रेस करें, लोग इन्हीं के लिए सॉल्यूशन निकाल कर आते। मतलब कैसे डेटिंग वर्ल्ड को हम इंस्टेड उनको हम ये एनकरेज करें कि अपने आप को सुधारो, हम उन्हीं के लिए सॉल्यूशन लेके आ रहे हैं कि अब ये तुम इससे कैसे आगे, हाउ कैन यू बेसिकली यू नो जस्ट जस्ट गेट टू हैव सेक्स विद समवन। तो हम देख रहे थे वो प्रोग्राम, थिंक अनामिका कैन प्रोबब्ली टेल मोर अबाउट इट, बट दिस इज द फैक्ट ऑफ लाइफ कि इतने सारे लोग हैं कि लोगों को लगता है अरे यार बहुत बड़ी मार्केट है तो लेट्स जस्ट केटर टू दैट, इनको चेंज क्यों करना है, इनको यूज करो ना, तो दे विल रादर राइट दीस बुक्स एंड ऑल दीस थिंग्स टू केटर। या चेंज लोग होना ही नहीं चाहते ना। How many people do you see in your life who are willing और उनको, और उनको चेंज कराने के लिए जो काम करना पड़ेगा वो you guys are doing it ना, so intense है। तो ये करने की बजाय उनको वो दे दो जो जो already जो जिस तरह से वो हैं, उनको वो फिट होगा। तो ये बुक्स लिख दी, ब्लॉग्स लिख दिए, वीडियोस बना दिए उस टाइप की जेंट्री को केटर करने के लिए, तो हो ही रहा। And the dating techniques and tools and everything that you see and read about, you know, so many videos on YouTube, how to get hot girls and how to attract, you know, this or that and blah blah blah, all of these things you see. So basically, I'm not using the term manipulation right now in a bad sense, but I'm using manipulation in a sense that, you know, just to make things work the way, you know, you want. Right, I mean, that's what like bad manipulation also is, but this is something happening unintentionally, unawareness, unconsciously, and everything blah blah blah. Now nothing but manipulation technique, so nobody is bringing any inner shift in themselves, so basically it's just learning how to play the game better so that you can win in the game, right? And nobody is realizing this thing that this whole game itself is bullshit, right? You're getting into nothing but codependent cycles, you're getting into toxicity, you're getting into, you know, drama, you're getting into the same, repeating the same rut again and again. So basically it's like ki input change nahi karte hain, but machine mein ek kaam karte hain na, ye jo input hai isme upar se ek layer kuch chadha dete hain, kuch kar dete hain jisse ki output temporarily thoda alag aa jaye, temporary. If the input is not actually changing, the output is only going to change temporarily. So हाँ, लड़की पट जाएगी, लड़का पट जाएगा, ऐसे बात करोगे ना, ज्यादा बेटर तरीके से बात करोगे ना, हाँ पट जाएंगे, सब पट जाएंगे, हो जाएगी डेटिंग चालू. What after that? Repeating the same thing over and over again, saying the same lessons. इसके लिए I had posted, you know, one message in the group, which is the sad reality of life, that nobody, I mean, there would be countable, like, people, a very minuscule amount, percentage of people on earth who would take a step to bring an inner shift on their own. Otherwise, baki sare log tabhi kuch kadam badhate hai na, jab tak unki puri lagti nahi hai life mein. Matlab, jab tak life ne unko push kar karke, is point tak nahi la diya na, ki achha, ab shayad andar kuch badalna padega. Then only they do it. Otherwise, they would keep waiting. And ये जो जितने भी हम books and मतलब I'm not saying all of them, but a lot of them, right? Which I have read, which I've seen, and
And you know that video we were watching, and I guess Leo is one of the guys I admire, and he's one of my you know gurus, I would say. But wo video hum dekh rahe the 15 minutes ho gaye, 20 minutes ho gaye, and I kept watching it, and I kept telling Akarma ki wait, I mean kuch wo batayega abhi, kuch aur batayega, sunte hain, shayad abhi tak hum nahi samajh paaye, hamari galti hai. So I was giving it a benefit of doubt. Humne aadha ghanta ho gaya, 40 minutes ho gaye, and we were like bashing our heads, what the fuck is going on, right? What the heck is happening in this? So what he was saying was not right or wrong sense, but that's what is the reality. So what this guy was talking about is that, you know, you go to a pub and, you know, if you want to get the hottest chick in the pub, then, you know, you need to go to her and tell her that, you know, you have such a small penis and you have such a, you know, you're struggling so much in your life. So all the tactics he was giving, right, there, so that the hottest girl can fall for you. It was such bullshit. I mean, that was the first video of his which I saw, and I'm saying this, that it was like literally crap. And that's what is happening around. I mean, when you have started the game, first of all, this thing that desperation, whenever we are in insecure attachment style, we can say that in 100% of the cases, there will be desperation, right? In desperation, you play the game. When you move to secure attachment style, how a secure attachment style person would approach dating is not from the space of desperation. They would simply just like to genuinely know the other person, right? They would just know, they would just talk, they would just get to know each other, because they know that there's no point rushing towards it. There's koi hadbadi nahi hai, koi jaldi nahi hai. Aram se hum ek dusre ko jante hain, samajhte hain, we explore things, understand things, and then we move forward. That's how people with secure attachment style would approach dating. And even when, let's suppose dating starts and after that it doesn't work out, they don't have, like, I'm not saying they don't get hurt, they are still humans, they have feelings, but they are not coming from the space of desperation that they start feeling rejected and they are like self-loathing and oh my god, dwelling into these things ki abhi to, now maybe I don't deserve this, I am not good enough, why did this person judge me, reject me, and all the cycle of overthinking or avoidance. So a lot of people also get into the trap ki ab to mujhe na jana hi nahi hai kisi relationship mein, karna hi nahi hai. That itself is the sign of insecurity and insecure attachment style. So the way a secure attachment style people approach each other in dating is way, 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 way different than how insecure attachment style people approach. क्योंकि उनको डर होता है, right? कि अभी ये मेरे को छोड़ के भाग गई या भाग गया तो मैं क्या करूंगा, या फिर अगर मेरी इससे शादी हो गई तो मैं क्या करूंगा या करूंगी, right? So either of the side, whichever attachment, insecure attachment style we pick, हर जगह हम घिरे होते हैं insecurity, and from there our actions come from. और इसके लिए ये गेम जो है वो चलता रहता है, चलता रहता है. Every morning we get up and play a game. Right? What we are saying ki is game se hi bahar nikal jate hain. And it's not like ki the population of people whom we can actually say, aha, agar hum psychologically test-wise dekhein, to most of the people actually come in the secure category. Right? But wo jo test hai na, what we have experienced, agar aap internet mein search karoge to sab dikhayega. Aap bahut logo ke yahan pe bhi test mein secure attachment style aaya hoga. But the way you live your life says very differently, right? Agar itna hi secure attachment style hota itne sare logon ka, to ye halat nahi hoti abhi in marriages and relationships and dating, right? To agar ek bahut chota population hai bhi which is into secure attachment style, the beauty of this thing ki if you are in a secure attachment style, aapko time lag sakta hai, right? But उनको दिक्कत नहीं है दैट दे स्टे यू नो सिंगल फॉर अनदर 2-4 months 6 months. एंड आई मीन नाउ वी
you know, get into the realm of mystery, because a lot of people start asking this question ki if I get into secure attachment style fir to mujhe koi milega nahi. That's not how it works. If you get into secure attachment style, still you can find people, still you have enough people on earth to find the right person for you. But that is a question jiska answer tabhi milega when we reach there. 10th floor ka question ke liye 10th floor pahunchna padega, uske baad this question itself drops, right? But for the time being, when people ask this, the only thing that we can say is ki ye cheez to for sure hai ki agar insecure attachment style mein ho, life achhi to nahi jane wali hai, right? Achhi kaise hogi shayad wo abhi imagine kar sakte hain, right? कोशिश कर सकते हैं बॉडी करने की, बट यहाँ से निकलना है ये तो श्योरली पता है, राइट? सो द डेटिंग, लाइक द क्वेश्चन दैट यू वर आस्किंग, यू नो इर्शिदा, दैट यू नो ये क्या रूल्स होने चाहिए, किस टाइम पे कितना क्या, व्हाट विल हैपन इफ अ सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल लेट्स सपोज गेट्स वल्नरेबल टू समबडी. सो दे आर अवेयर इनफ कि हाउ द अदर पर्सन इज रिस्पॉन्डिंग. They don't have an issue to get out of the relationship. Unko jaise hi agar ye, they can give benefit of doubt, but unko agar ye lagta hai ki, no, this is not the right person for me, they don't have an issue getting out. They are just like, okay, fine, maybe this doesn't work out. Nothing not like blaming or anything involved. Doesn't work out, so doesn't work out. Right? 3 baar, 4 baar ho gaya. And they just move out and they are okay to find somebody else, right? Unko ye feelings nahi aati hai ki main reject ho gayi, mera ye ho gaya, wo ho gaya. Yeah, Akarma. Hmm. I've talked too much. So, crux of this is ki इनसेक्योर अटैचमेंट स्टाइल के जो लोग रहेंगे उनकी ही नीड होती है कि मैं कैसे बात, उनकी नीड या उनका फोकस बहुत ज्यादा होता है कम्युनिकेशन के ऊपर, क्योंकि उनकी बात बन नहीं रही है ना, तो उनको चाहिए होती है टेक्निक्स, उनको चाहिए होता है कि मैं बात कैसे करूं, मैं ये कैसे करूं, मैं वो कैसे करूं, क्योंकि उनको दिखानी है कोई और इमेज, कि उनका एजेंडा है कि जैसे अनामिका बोल रही है कि वो लड़की को पटाना है या वो लड़के को पटाना है, तो उनका ऑब्जेक्टिव ये है, पटाने के ऊपर है. लेकिन सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल वाला जो इंसान होता है उसका फोकस होता है सस्टेनेबिलिटी के ऊपर, लॉन्ग टर्म. पट गया हो गया, आप कुछ भी बोल के, कुछ भी मैनिपुलेशन करके, कुछ भी अपना गलत सही दिखा के, एक इमेज क्रिएट करके, यू कैन इम्प्रेस द अदर पर्सन, वो हो गया, फिर क्या, और नाउ व्हाट? So now, if you are, if you are only after flings and casual and hookups and all that, फिर तो वो तो है ही रहा है टिंडर बंबल, तो वो तो reality है उन platforms की, even shaadi.com, Jeevan Saathi, all these platforms, people are putting profiles and saying whatever, क्योंकि उनको बस उनको एक वो line cross करनी, लेकिन वो line cross हो गई. आपने वो तो ऐसा हो गया कि जैसे मतलब मैं अमेजोन पे कुछ खरीद रहा हूँ तो उन्होंने मेरे को कोई एक पिक्चर दिखा दी, मुझको वो फोटो देख के वो प्रोडक्ट बहुत पसंद आ गया, और जैसे ही मैंने वो ऑर्डर किया तो उन्होंने कुछ और ही भेज दिया. तो दैट्स लाइक दैट. तो जो पिक्चर मुझे दिखाई जा रही है, मुझको तो वो पसंद आ रहा है, मैं तो उसको रियलिटी मान के चल रहा हूँ, पर वो एक्चुअली में रियलिटी है, वो उस इंसान को भी पता है. तो अब आपको ये गेम खेलना है, इस गेम से बाहर निकलना है, दैट इज द क्वेश्चन. तो हम इस गेम को ना तो सही या गलत बोल रहे हैं, जिसको खेलना है वो लोग खेल रहे हैं, लेकिन हम ये बोल रहे हैं कि मेरे को नहीं खेलना है, अभी हो गया मेरा. Many people over here have already, gone through a cycle of divorce or separation and all that. तो हो गया ना अभी एक बार आप लोगों का, दो बार हो गया ना, देख लिया ना कि ये नहीं होता है सस्टेन. तो अब इट इज अबाउट शोइंग द ट्रू कलर्स टू द अदर पर्सन एंड द अदर पर्सन ऑल्सो शोइंग यू द ट्रू कलर्स एंड देन मेकिंग अ चॉइस कि ये आपको पसंद आ रहा है या नहीं आ रहा है, रादर देन दे शोइंग यू व्हाट यू वांट टू सी एंड यू शोइंग देम व्हाट दे वांट टू सी. और जब दोनों
ये दोनों को एक दूसरे से को पसंद आ गया, तो जब रियलिटी में जब मिलते हैं, जब हनीमून पीरियड खत्म होता है 2-3 महीने के बाद, उसके बाद सारी रियलिटीज बाहर आने लगती है। तो ये साइकिल तो कर चुके हो ना, ये गेम तो खेल चुके हो ना, अभी और कितना खेलना है आपको? क्यों पढ़ रहे हो ये सारी बुक्स? क्यों अभी भी लगे हो इन सब चीजों में? सो वाई यू आर नॉट वैलिडेटिंग कि ये किसने लिखा है, इस इंसान ने? बुक्स लिखने को तो कोई भी कुछ भी लिख सकता है, वीडियोस बनाने के लिए तो कोई कुछ भी बना सकता है, उस पर थोड़ी आप रोक लगा सकते हो। खुद पे तो रोक लगा सकते हो कि कौन सी इंफॉर्मेशन कंज्यूम करनी है और कौन सी नहीं करनी है। एटलीस्ट उनकी लैंग्वेज को पहचानना तो शुरू करो, कि ये लैंग्वेज किसी सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल इंसान की लैंग्वेज है भी, या बस उसने बुक लिख दिया और आपके हाथ वो बुक लग गई है, तो अब आपको पढ़नी नहीं है वो बुक, और अब आपको वो वीडियो देखना ही है। तो असेस इट ना, असेस इट कि दिस डजंट साउंड करेक्ट, दिस इज नॉट द लैंग्वेज ऑफ सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पीपल, दिस इज नॉट हाउ दे आर केटरिंग टू अ डिफरेंट टारगेट ऑडियंस। You are not that target audience anymore. This product is not for you. छोड़ दो उसको। Yes, Ishita, you want to say something? Yeah, I actually wanted to say something, but of course I am coming from an insecure attachment place, so my question is invalid. That's what I realized. but I'll still anyway say. कि there's a scenario where suppose I met someone and I like that person, बातचीत हुई वगैरह वगैरह, और उसके बाद मेरा मन किया कि you know just drop a hi, you know कैसे चल रहा है and all, तो ऐसा मैंने किया बात, there was a response and we talked and all of that, उसके बाद फिर silence okay for long time and then फिर मैं सोचती हूँ कि okay let me say a hi again, you know, तो मैंने वैसे अपनी तरफ से कई बार ऐसे इनिशिएट किया, तो मेरे दोस्त सब बोलने लगे लेट हिम आल्सो से हाय, नो कभी तो, मतलब व्हाई आर यू ऑलवेज, मतलब आरंट यू एक्टिंग डेस्परेट वैसे, तो वही मेरे को डाउट आने लगा कि मैं तो उससे बात करना चाहती हूँ, तो मैं क्यों नहीं करूँ हाय, एम आई बीइंग डेस्परेट और आई जस्ट वांट सम कंपनी एंड आई जस्ट लाइक हिज कंपनी वैसे, तो should I control myself, hold myself back and not... So what answer did you get? So you were not going to ask this question. So what answer did you get? The answer is that of course I'm operating from an insecure attachment. That's why I'm craving someone's company. That is true. But jab tak main secure tak pahunchti hoon, tab tak toxic se hi kaam chala le. नहीं ऐसा नहीं बोल रही, पर फिर भी यू नो द नीड फॉर समवन्स कंपनी हैजंट गॉन अवे एनीवेयर राइट, सो आप जिसको नीड बोल रहे हो वो नीड नहीं है, वो नीडीनेस है, यू आर यूजिंग द वर्ड नीड, यू आर ऑपरेटिंग फ्रॉम नीडीनेस, ओके देयर इज अ वेरी बिग डिफरेंस, नीड तो है ही, हमने तो कभी मना नहीं किया, अगर नीड नहीं होती, अगर हम नीड को रिकॉग्नाइज नहीं करते तो फिर हम ये क्लब ही क्यों स्टार्ट करते, ओके okay. तो जिसको नीड बोल रहे हो वो नीड नहीं है, वो नीडीनेस है। आपने 10 बार हाय बोला, उसने चलो एक बार आपको जवाब दे दिया, बात हो गई, नाउ व्हाट, वही बात हो रही है, पट गए, फिर क्या, ऐसे ही चलेगी लाइफ, आप 10 बार क्वेश्चन पूछोगे एक बार आंसर आएगा, आप 10 बार क्वेश्चन पूछोगे एक बार आंसर आएगा, यही चलेगा, यही यही चाहिए आपको, क्योंकि अभी कुछ है नहीं तो इसलिए इसी से काम चला लेते हैं। नहीं ऐसे नहीं चाहिए लाइफ, नहीं चाहिए तो फिर मतलब म्यूचुअल चाहिए, दोनों ही एक दूसरे के लिए इंटरेस्टेड हो, हाँ तो फिर जब चाहिए तो फिर व्हाई यू आर प्लेइंग द गेम, सो व्हाई यू फील कि वो भी कन्वर्ट हो जाएगा किसी दिन, नहीं मैं गेम नहीं कर रही, आई एम जस्ट गोइंग विद व्हाट आई फील, वैसे मैं नहीं कह रहा हूं कि आप गेम कर रहे हो, आई एम सेइंग यू आर प्लेइंग द गेम, स्ट्रैटेजी फॉर स्ट्रैटेजी, ताकि वो आपको कोई आंसर करे, हम आपको ये बताएं कि कैसे मैसेज लिखो ताकि वो आपको आंसर कर दे, नहीं ऐसा तो नहीं है, मैं ये जो बुक की बात कर रही थी वहां पे सब लिखा होता है कि यू नो डोंट एक्ट डेस्परेट एंड ऑल ऑफ दैट सॉर्ट ऑफ थिंग, जो आप भी बोल रहे हैं वैसे ही उन्होंने भी कहा था कि यू नो बार बार मैसेज मत करो, पर वहां पे सिक्योर अटैचमेंट की तरफ जाने के बजाय बस खुद को कंट्रोल करने की बात कर रहे हैं,
ki, you know, just control yourself and don't do it, that sort of thing. But kitna control karo apne aap ko, mera wahi sawal hai. Matlab kya man mein jo aaye kabhi karo hi mat, aisa hai kya matlab? I know this may sound like what am I talking about, but I don't know if it makes sense to some people that we want to not be bound by rules. We want to do what we want to internally, and be free. And but as a rules, society ne to bahut sare rules dale hue hain. Hum logo ne bhi apne aap pe rules dale hue hain ki aisa nahi karna chahiye, ye theek nahi hai, ye galat hai. To itna sab jo rehta hai mind ke level mein, usse kaise, I know secure attachment is the answer to everything, but while you're navigating that whole process of getting there, how to actually free yourself and still be okay in your insecure place? So iska answer to hum already de chuke. I don't know ki aapko wo answer, you're not understanding the answer, yeah, you are deliberately not accepting the answer. So ye aapko dekhna hai ki aisa hai ki hum ye bol rahe ki mujhe bahut bhook lagi hai aur mujhe khana khana hai, aur mujhe acha khana khana hai, but nahi mil raha hai to main kachre mein se utha ke kha leti hu, kyunki need to hai na. To kya answer denge iska? तो आप आपको जब पता है कि आप एक जर्नी पे हो और आप यू आर गोइंग थ्रू अ ट्रांजिशन पीरियड, तो गो थ्रू द ट्रांजिशन पीरियड एंड स्टॉप प्लेइंग द गेम. तो इफ यू आर सेइंग कि मुझे वो गेम भी, मैं मतलब अभी तो टाइम पास के लिए मैं वो गेम अभी खेल, क्योंकि अभी तो वहां नहीं पहुंचे, जब तक टाइम है तो मैं ये गेम भी खेल लेती हूँ, तो आई डोंट नो व्हाट टू से. If I would be in your place, I would rather do nothing. I would rather just sit with myself and be alone and go through this process, rather than actually spending my time and energy in this and getting confused and having more questions about this and that and all that. उससे अच्छा तो मैं अपने आप को एक बैंडविड्थ दूंगा. मैं अपना वो टाइम अपने ऊपर लगाऊंगा. मैं अपना वो टाइम अपने ऊपर काम करने पे लगाऊंगा एंड आई विल डू व्हाट आई एम सपोज्ड टू डू टू फिक्स माय सेल्फ इंस्टेड की कुछ है नहीं अभी तो आई एम गोइंग थ्रू दिस तो टाइम किल करने के लिए चलो यही से. तो आप सिक्योर अटैचमेंट का द गोल दैट वी वांट टू रीच, it seems so far away, Akarma. That's what I'm trying to say. I know we'll get there one day. Sure. Yeah. But sure, there's so much work that needs to be done to reach that point. That one gets a bit disappointed and loses the whole momentum. वही मेरे साथ हो रहा है. क्योंकि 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 आपका ध्यान ना जर्नी पे नहीं है, आपका ध्यान आउटकम पे है. इसी को ही हम डेस्परेशन बोल रहे हैं. क्योंकि अगर आपने जर्नी को ही डेस्टिनेशन बना लिया होता तो आप ये बात नहीं बोलते. आप ये जर्नी सिर्फ इसलिए कर रहे हो ताकि मैं वहां पहुंच के जल्दी से ये आउटकम ले पाऊं, इसीलिए डेस्परेशन हो रही है, इसलिए जर्नी एंजॉय नहीं हो रही है. क्योंकि जर्नी में क्या मिल रहा है उस पर फोकस नहीं है. जर्नी के बाद क्या मिलेगा उस पर फोकस है. इसीलिए जर्नी के बाद क्या मिलेगा वो जल्दी से मिल जाए, कितनी लंबी जर्नी है, ऐसा है, इस पे इसलिए ये क्वेश्चन आ रहे. तो जिस दिन उस चीज से ध्यान हटा लोगे और सिर्फ जर्नी पे फोकस करोगे, ये ध्यान में रखते हुए कि ये सब करते करते, ये ही सारी चीजें करते हुए तो मैं लाइफ में आज तक कहीं पहुंच नहीं पाई हूँ और अभी भी मैं यही कर रही हूँ, जस्ट बिकॉज मेरे पास और कुछ करने के लिए नहीं. इससे तो ऐसा हो गया कि जैसे
आपको कोई प्रॉब्लम है, आपको कुछ कुछ कोई कोई अल्कोहल से छुटकारा पाने के लिए किसी के पास गया है और उसने उनको एक तरीका बताया कि हाँ ये अल्कोहल से छुटकारा पाने के लिए थोड़ा ये टाइम तो लगेगा और ये सब होगा, लेकिन वाइल डूइंग दैट आप अरे तो दो पैग लगा लेते, चार लगा लेते, क्या फर्क पड़ता है. तो यू आर ओनली गोइंग टू एक्सटेंड दैट जर्नी इवन मोर, क्योंकि एक तरफ से आप वो टॉक्सिसिटी क्लियर करने के ऊपर काम कर रहे हो, दूसरी तरफ से बोलो चलो दो चम्मच और डाल दी तो क्या होता है उससे. नहीं, और एक चीज और है इसमें कि इशिता इज लाइक कि मैंने मैंने मतलब हमें 10 steps लेने हैं, हम बोल रहे हैं कि 10 steps लेने पड़ेंगे, बट शी इज लाइक कि आज मैंने 1 step तो ले लिया ना, अभी तक हुआ क्यों नहीं, हुआ क्यों नहीं, अभी तक आउटकम क्यों नहीं निकला, ये कुछ चेंज क्यों नहीं हुआ, पता क्यों नहीं चला. That's true, क्योंकि यहाँ पे कुछ रिजल्ट्स पता नहीं चल रहे हैं ना, इसलिए पता नहीं चल रहा है कि हम प्रोग्रेस कर भी रहे हैं या नहीं, या वहीं पर ही हैं. हाँ, तो रिजल्ट्स पता करने के लिए तो काम करना पड़ेगा ना, मतलब ये तो वही बात हो गई. फॉर एन एग्जाम्पल, हम नंदी का एग्जाम्पल, यू नो नंदी राइट, शिव जी का जो वो दास होता है. सो इफ यू गो टू एनी शिव टेम्पल, वहां पे यू विल सी नंदी सिटिंग आउटसाइड ऑफ इट लुकिंग टुवर्ड्स शिव. I don't know how many people know about it, but why is Nandi doing that, right? Why is he sitting there? So Nandi, basically the archetype of Nandi teaches us about patience, teaches us about, you know, Nandi did not know when Shiv is going to arrive. Likewise, none of us know when you are going to reach your insecure attachment style, but Nandi sat there alert, awake, अवेयर, पूरा चारों खाने चौकन्ना 360 degree की आई एम गोइंग टू सिट हियर, राइट, आई एम गोइंग टू गिव व्हाट इट टेक्स. कब शिव आएंगे मुझे नहीं पता, मुझे शिव नहीं. अब इसमें इमेजिन करो कि नंदी ये बोलता अरे मैं तो एक दिन बैठ, अभी तक नहीं आए, आ नहीं रहे हैं, क्यों नहीं आ रहे हैं अभी तक, मैं तो बैठा हुआ हूँ, ठीक है फिर 2 दिन हो गया अभी तक नहीं आए, नहीं अब तो क्या होगा, नंदी भाग जाएगा वहां से, right? So the whole, it takes, we say it very clearly that this is the journey which takes courage. It's not about what you gain on this journey, it's about what you lose on this journey. This is not the game of gaining more. Abhi bhi your focus is on gaining more. What we are saying, lose things. Don't abhi bhi aap bol rahe ho ki outcome, मैं मेथड, मतलब हमने आपको दूसरा मेथड भी दे दिया, बट उसने आपने उसमें अपने आप को मिक्स कर दिया और आप बोल रहे हो कि नहीं इसको मैं इसमें अपना खिचड़ी का रेसिपी में मैं तड़का अपने हिसाब से लगाऊंगी, ठीक है, फिर आप बोलोगे रिजल्ट भी नहीं आ रहा है, ये भी नहीं. सो यू आर मेकिंग इट नथिंग बट कॉम्प्लिकेटेड फॉर योर सेल्फ, राइट? लाइक सो मेनी टाइम्स यू टेक्स्टेड मी, यू से दैट हाउ डू आई डू दिस, हाउ डू आई, एंड आई जस्ट से टू यू दिस थिंग दैट don't try to do that, stop doing that, none of you have to, because the whole point is, the whole life we spend in avoiding the pain and clinging to pleasure, isi pattern ko to break karna hai na, aur is pattern ko break karne ka sabse bada tarika ye hai ki jab apne khud ke pain se bhagna band kar diya to ye dar hi khatam ho jata hai ki koi aur hame pain de sakta hai, agar agar pleasure se cling karna band kar diya तो ये डर भी खत्म हो जाता है कि प्लेजर हमें बाहर से अगर नहीं मिला तो हमारे साथ क्या होगा. वी आर सेइंग इस गेम से बाहर निकलना है, नाइदर अवॉइडिंग पेन नॉर क्लिंगिंग टू प्लेजर, स्टेइंग ऑन योर ग्राउंड, ऑन योर फीट, कि आई विल चूज, राइट, कि मुझे प्लेजर अगर जाना भी है आई विल चूज इन अवेयरनेस. पेन अगर लाइफ में पेन आ भी रहा है, इफ इट इज नेसेसरी फॉर मी, because pain sometimes life will give you pain, pain is there, usko fight karke kya hoga, you see that how do I go through this, what do I learn from this, what do I see in this, what, how does this make me a better person, learn it, the pain gets over right now, the more you fight to end the pain, the more you cling towards pleasure, the more you are doing nothing but increasing your own misery of
सफरिंग अभी क्यों नहीं मिल रहा? इसको इसको एक और तरीके से अगर इसकी आउटकम को अगर हम सेट करते हैं तो दिस वर्क दैट वी आर डूइंग दिस वर्क इज नॉट अबाउट यू बिकमिंग अ वाइफ दिस वर्क इज यू बिकमिंग अ सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पर्सन. तो जब तक वो आउटकम पे फोकस नहीं होगा ना तब तक दूसरा नहीं होगा क्योंकि दिस इज अ सिक्वेंशियल थिंग इट विल कम आफ्टर दैट. तो आपका ध्यान पहले बिकमिंग पे होना है आपका ध्यान अभी भी डूइंग पे है. डूइंग तो करनी पड़ेगी इन ऑर्डर टू गेट टू बिकम लेकिन डूइंग इज अ टेम्पररी थिंग डूइंग इज रिक्वायर्ड टू बिकम. सो आउटकम इज टू बिकम नॉट डू. तो अभी डूइंग पे फोकस है इसीलिए ऐसा था अरे इतना कर लिया कब खत्म होगा कब खत्म होगा. जिस दिन इस चीज में आपको मजा आने लगेगा ना जिस दिन यू विल रियलाइज कि आज तक मैंने अपनी लाइफ में जो ये सारी प्रॉब्लम्स फेस की हैं और ये जितना भी पचड़ा हुआ है ये सारा इसकी वजह से था इसको छोड़ना है पहले ये बनना है उस दिन इस चीज में मजा आने लगेगा क्योंकि तब यू विल स्टार्ट टू सी द रिजल्ट. जो रिजल्ट की आप बात कर रहे हो आपने अपने दिमाग में रिजल्ट को एक पर्टिकुलर चीज से अटैच कर लिया है कि रिजल्ट का मतलब ये. लेकिन जब आप सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में आने लगते हो when you start to accept yourself when you start to set grounds when you start to see the interdependence become more emotional intelligent to aapko ye sare result apni life mein har relationship mein dikhne lagte hain par aap us pe dhyan hi nahi de rahe ho aapko bas ek hi outcome chahiye to ignoring everything else and only that result ki ek partner mil jayega jo sustainable hoga tabhi ye hoga this is why isme maza nahi aa raha. This is why ये लंबी जर्नी लग रही है क्योंकि रिजल्ट तो लोगों को एक हफ्ते में आने लगता है. जिन लोगों को ये चीज कनेक्ट हो जाती है they tell us there are plenty of people in our community who tell us कि मेरा काम पे लोगों के साथ रिलेशनशिप चेंज होने लग गया है मेरी सिस्टर के साथ मेरा रिलेशनशिप चेंज होने लग गया है मेरे ब्रदर के साथ मेरी मदर फादर के साथ मेरे बच्चों के साथ सबके साथ. पीपल स्टार्ट टू ऑब्जर्व कि हो रहा है कि आई कैन सी कि इसमें कुछ तो इतना डिफरेंस आया है इतना डिफरेंस आया है. आपने सीधा गोल बना लिया है वो कि वो जब तक वो बंदा नहीं मिलेगा और वो सस्टेनेबल नहीं होगा तब तक इसको हम मानेंगे नहीं कि काम कंप्लीट हो गया. तो यू इग्नोरिंग एवरीथिंग ऑन द वे दैट यू आर अचीविंग एंड दिस इज व्हाई मजा नहीं आ रहा उस जर्नी क्योंकि वो काम लग रही है बहुत काम है लेकिन वो काम करके लोगों को तो दो दो दिन में रिजल्ट दिखने शुरू हो गए. ऐसी बात नहीं है इवन फर्स्ट ये करने के बाद भी अनस्टक करने के बाद भी जब लोगों को अपना इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल अभी सॉल्व नहीं हुआ है अभी अवेयरनेस आई है लेकिन अवेयरनेस से ही उनको ये पता लगने लगता है कि ओके आई एम अगेन टॉकिंग फ्रॉम दैट एंगल आई एम अगेन गुड तो दे स्टार्ट इंटरप्टिंग देमसेल्व्स. इतनी अवेयरनेस आने लगती है करते करते वो अपने आप को रोक लेते हैं कि आई एम अगेन टॉकिंग फ्रॉम अ डेस्परेशन पॉइंट आई एम अगेन टॉकिंग फ्रॉम एज अ फियरफुल अवॉइडेंट पर्सन आई एम अगेन टॉकिंग एज अ एंग्शियस प्रीऑक्यूपाइड पर्सन. वो अपने खुद के इंटरनल डायलॉग्स दूसरों के साथ बात उसको इंटरप्ट करने लगते हैं एंड व्हेन यू स्टार्ट टू डू दैट इट इज इम्पॉसिबल कि आपकी आउटकम चेंज ना हो. जी, I got what you're trying to say. किया एंड यू रियलाइज कि ये फिर से ऐसा हो रहा है तो ये इम्पॉसिबल है कि आपका जो कोवर्कर या आपका जो मैनेजर वो वापस से वही बात बोलने वाला है जो वो वैसे ही बोलता. ये करके देखने वाली बात है क्योंकि लोगों ने ये करके देखा है और बताया है कि आई एम ऑब्जर्विंग चेंजेस इन इन द वे आई बिहेव. अभी अगर दो लोग आपस में उनका कुछ चल रहा होता है पहले मुझको ये चीज ट्रिगर करती थी अब ये चीज मुझे ट्रिगर नहीं कर रही है उतनी क्योंकि आई एम ऑब्जर्विंग कि ये मेरा खुद का ही था
ये चीज ना करनी पड़ती है, ये इसको ना कोर्स की तरह मत करो, इसको ऐसा मत करो कि हाँ हमने ये क्लास अटेंड कर ली, हमने ये सीख लिया, हमने ये सीख लिया। इसको ऑब्जर्व करो, अपनी लाइफ में देखो कि ये आप अप्लाई कर रहे हो, ये हो रहा है अप्लाई, आर यू बिकमिंग दैट माइंडफुल, आर यू बिकमिंग दैट अवेयर। क्योंकि इमोशनल इंटेलिजेंस पे जाने के लिए माइंडफुलनेस की तो जरूरत पड़ेगी ना आपको। आप कैसे इमोशनली इंटेलिजेंट और ज्यादा बन जाओगे अगर इफ यू आर नॉट अवेयर एंड नॉट माइंडफुल अबाउट योर स्पीच, योर एक्शंस, योर थॉट्स दैट यू वर डूइंग बिफोर। तो ये अनस्टक करने के बाद भी, ये सारी इंफॉर्मेशन मिलने के बाद भी अगर वैसे ही सोच रहे हो, वैसे ही बात कर रहे हो, वैसे ही फीलिंग्स आ रही हैं, तो ये अनस्टक तो बेकार हो गया ना करना। फिर अप्लाई ही क्या किया इसमें से आपने, फिर वो अवेयरनेस का फायदा ही क्या हुआ। अगर आपको किसी ने बता भी दिया कि ये एंग्शियस प्रीऑक्यूपाइड स्टाइल था, आपको पता चल गया, लेकिन रत्ती भर भी चेंज नहीं आया अपने बिहेवियर में, अपने एटीट्यूड, अपनी स्पीच, अपने थॉट्स में, तो दिस वाज एज गुड एज नॉट नोइंग इट। फिर डिफरेंस क्या था? सो दिस इज वेयर वी नीड टू सी कि आर वी ऑब्जर्विंग, आर वी सीइंग। और वो तब होता है जब हम अपना फोकस, अपना आउटकम पहले इस चीज पे बना लेते हैं कि मुझको पहले ये बनना है, पहले मैं ये बन जाऊं। क्योंकि जो रिलेशनशिप आप ढूंढ रहे हो, वो रिलेशनशिप उस टाइप के सस्टेनेबल पावर कपल रिलेशनशिप, अ रिलेशनशिप विच हैज मोर इनडेप्थ कनेक्शन, हार्मनी, इंटीमेसी, ऑल दैट, वो रिलेशनशिप सिर्फ और सिर्फ एक सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल इंसान ही कैरी कर सकता है। आप इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में रहकर सिर्फ विश कर सकते हो कि आपको कभी वैसा मिले, और अगर वो मिल भी गया ना तो उसको भी टॉक्सिक बना दोगे। तो देयर इज नो पॉइंट इन विशिंग फॉर इट एंड टेकिंग एक्शंस फॉर इट आल्सो। सो आई एम टेलिंग यू ऑल राइट नाउ, डोंट टेक एक्शन towards finding a partner, the right partner. First become the right partner. First you come into the secure attachment style space. ये message हम club के हर member को दे रहे हैं। अगर हर member इस message के ऊपर काम करके खुद secure attachment style में आने लगेगा, तो आपको आगे चल के ये pool में secure attachment style लोग नहीं मिल जाएंगे क्या? तो पहले बनो तो वो, ये जो विश कर रहे हो कि ये मिले, ये विश एक इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल इंसान की विश है, जो चाह रहा है कि उसको ये मिल जाए, ऐसा मिल जाए। मिल भी जाएगा तो आप उसको कैरी नहीं कर पाओगे, ये हम गारंटी दे सकते इस चीज की, पॉसिबल ही नहीं होगा। ये लोगों ने ये साइकोलॉजिकल प्रिडिक्शन है एक तरह से, और ये प्रिडिक्शन बैक है विद लॉट ऑफ एविडेंस व्हेन पीपल हैव टोल्ड अस कि ऐसा हुआ भी है उनके साथ। उनको वो इंसान मिल भी गया, जिस इंसान, जो इंसान वो चाहते थे, लेकिन अब उसमें उनको एंग्जाइटी और फियर आने लगा कि ये छूट ना जाए कहीं। हाउ कैन दिस पर्सन लव मी सो मच, मेरे में तो इतनी प्रॉब्लम्स है, मेरे में तो इतना कुछ है, ये हाउ कैन दिस पर्सन लव मी सो मच। वाई? क्योंकि उन्होंने खुद अपने आप को एक्सेप्ट नहीं किया है ना। खुद एक्सेप्ट कर लें कि हाँ मेरे में प्रॉब्लम है, आई हैव ऑल दीज थिंग्स, तो दूसरा अगर एक्सेप्ट कर रहा है तो आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी। प्रॉब्लम इस चीज में आती है ना कि खुद से एक्सेप्ट नहीं किया ना, तो ये लगता है ये कहीं खुल ना जाए, ये राज कहीं खुल ना जाए, इनको कहीं दिख ना जाए कि मैं तो ऐसा भी सोच रही हूँ, मैं तो ऐसा भी हूँ, मैं तो ये भी है, वो भी है। ये खुलने का जो डर रहता है, ये डर ही तो इनसिक्योरिटी है। जब वो डर रहा ही नहीं, जब आप बिल्कुल क्लियर हो, हाँ ठीक है पता लग गया तो क्या हुआ, मैं भी तो इंसान हूँ, आई एम ऑल्सो वर्किंग ऑन दिस, सो दिस इज ऑल फाइन, तो कुछ छुपाने के लिए है ही नहीं। तो जब हम इस स्टेट में आते हैं तो हमें छूटने का डर नहीं रहता, क्योंकि वो क्वेश्चन ही खत्म हो जाते हैं, कोई क्वेश्चन ही नहीं रहा ये कि वाई दी अदर पर्सन लव्स मी, वाई शुडंट दे लव यू, ऐसा क्या प्रॉब्लम है आप में कि यू हैव टू क्वेश्चन कि वाई दिस पर्सन लव्स मी। तो वो क्वेश्चन आ रहा है, दैट इज द क्वेश्चन ऑफ एन इनसिक्योर अटैचमेंट, दैट्स अ लैंग्वेज ऑफ एन इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पर्सन, एंड वी रेकमेंड कि पहले इस पे काम करो, पहले इसको गोल बनाओ, इज टू बिकम अ सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पर्सन, एंड इन ऑर्डर टू बिकम अ सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पर्सन, यू टेक दी स्टेप्स, टेक दिस जर्नी दैट वी आर रेकमेंडिंग फॉर यू,
एंड व्हाइल यू टेक दिस जर्नी यू ऑल्सो ऑब्जर्व कि क्या चेंजेस आ रहे हैं ये कर करके क्या क्या आ रहा है. एक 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 वर्कशॉप करने के बाद जो भी वहां से आपको लर्निंग मिली है उस लर्निंग को अप्लाई करो, उसको ऑब्जर्व करना स्टार्ट करो अपनी लाइफ. फिर सेकेंड स्टेप लो. जब ये करना शुरू करोगे तो आपको खुद से मोटिवेशन आएगा कि हाँ ये एक स्टेप ये मैंने किया, इससे ये रिजल्ट आया, अब मैं नेक्स्ट करूंगी तो और बेटर रिजल्ट आएगा, इसके बाद का करूंगी तो और बेटर रिजल्ट आएगा. दिस विल गिव यू इंटरनल मोटिवेशन. वेट करते रहोगे कि लास्ट तक करने के बाद वो जब इंसान मिल जाएगा तभी आई विल कंक्लूड कि दिस होल थिंग वॉज आई कंप्लीटेड इट और दिस वॉज वर्थ इट और नॉट. पूरा पूरा ही पूरा अप्रोच ही गलत है, पूरा ही अप्रोच गलत है. Palak, you want to say something? Yes, Akarma. Thank you for all the queries which you have answered. So, usse meri kaafi doubts to already clear ho gaye hain, and but still I have some questions. So, I joined a bit late. I don't know whether you have answered it already or not, but still I am asking. So, as Ishita said, I think the one part of her was trying to say ki jab tak hum us secure attachment side tak nahi pahunchte, to kya hum date bhi na kare, kya hum logo se na mile? I guess she was about to ask that. So my question is कि क्या दो insecure लोग मिलके अपने ऊपर काम करके एक relationship में आके क्या उसको एक secure healthy relationship नहीं बना सकते, और अगर ऐसा कर सकते हैं तो फिर हम उस time period में नहीं बना सकते. क्यों का क्या मतलब? दो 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 बीमार लोग एक दूसरे को कैसे ठीक करेंगे? तुमको डॉक्टर लगेगा ना ठीक करने के लिए. दो बीमार लोग हैं तो कैसे ठीक कर लोगे? हाँ, दो, एक को कैंसर है दूसरे को भी कैंसर है. दोनों डॉक्टर को भी दिखा रहे हैं, अप्रोच कर रहे हैं. लाइक सपोज आई एम वर्किंग विद यू, यू आर माय डॉक्टर, एंड सपोज आई गॉट इन अ रिलेशनशिप विद सम पार्टनर एंड ही इज आल्सो वर्किंग ऑन हिमसेल्फ विद सम अनदर डॉक्टर. सो क्या फिर वो चीजें वर्कआउट नहीं कर सकती? कर सकती है ना. तो फिर उनको हम इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में थोड़ी बोलेंगे. इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में वो लोग होते हैं जिनकी लाइफ में रायता फैला हुआ है, उनको ना तो उसकी कोई अवेयरनेस है, ना तो उन्होंने उस पर कुछ काम किया, उनको कुछ करना ही नहीं है, कुछ पता ही नहीं है. वो इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल. हेलो हेलो. यस यस. जब हम इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल की बात करते हैं तो I am saying कि insecure attachment style जब हम term use करते हैं तो insecure attachment style में वो लोग होते हैं जो लोग they are suffering from their emotional wounds, they are suffering from all these things, जिनकी उनको कोई awareness ही नहीं है, और उन्होंने कुछ ना तो उन्होंने कुछ काम किया है, ना उनको करना है, ना उनको कोई awareness है. ये वो लोग होते हैं insecure attachment style में. आप लोग इस समय ना तो इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में हो, ना सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में, आप लोग बीच में हो. ओके. क्योंकि आप लोगों ने डिसीजन तो ले लिया है ना कि हमको इस चीज पे काम करना है, और काम स्टार्ट हो गया है. तो ऐसे अगर कोई पार्टनर है जिसने जो जिसको वो अवेयरनेस आ गई है और उसने अपने ऊपर काम करना शुरू कर दिया है, एंड देन टू पीपल कैन सपोर्ट एंड वर्क विद ईच अदर, तो बढ़िया है. लेकिन जब हम इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल की बात करते हैं तो वो लोग होते हैं जिनको कुछ नहीं करना है, जिनको दिखना ही नहीं है, जिनको ये लगता है कि मेरी प्रॉब्लम है ही नहीं, ये दूसरे ही नहीं की हुई है ये प्रॉब्लम. दे आर वेरी मच कन्विंस्ड कि आई एम फाइन. ये तो अगर ये इस तरह से बात करना बंद कर दें, जैसे पीपल टॉक, वो मेरी मदर इन लॉ ये करना बंद कर दे, मेरा हस्बैंड ये करना बंद कर दे, मेरी वाइफ ये करना बंद कर दे, तो सब बढ़िया है, मेरे को तो कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है. तो दिस इज सुपर सुप्रीम लेवल ऑफ डिनायल. हमारे पास ऐसे कई सारे कपल्स आते हैं जिसमें हस्बैंड्स आर एनकरेजिंग देयर वाइफ कि तुम में ही प्रॉब्लम है, तुम जाके देखो मैं तो बढ़िया हूँ. दिस इज सुप्रीम लेवल ऑफ डिनायल. सो इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पीपल आर दोज पीपल हु आर इन डिनायल. उन्होंने अभी कुछ किया ही नहीं है, उनको पता भी नहीं है कि कुछ करना है. जैसे हमारे पेरेंट्स हो गए कि हमारे पेरेंट्स जिस तरह से हमसे बात करते हैं, लाइक लेट्स से फॉर एग्जांपल, हम कितना सुनते हैं इस चीज को,
women are going through divorce and all that, तो उनकी मदर ही उनको बोलेंगी कि ऐसे ही तो होता है, हमने भी तो ऐसे ही किया है, इसको चलाना पड़ता है, इसको ये करना पड़ता है, वो करना, इग्नोर दिस इग्नोर दैट. ये है इंसान डिनायल में, जिसको कुछ दिख भी नहीं रहा है कि यहाँ पे कुछ ठीक करना था, वो दूसरे को ही समझा रहा है. ऐसे इंसान के साथ तुम मिल के क्या काम करने वाली हो और उनको क्या करवाने वाली हो और क्या दिस, इनको हम बोलते हैं प्रोजेक्ट्स. ऐसा कोई इंसान तुम्हारी लाइफ में आ जाए, ऐसा कोई पार्टनर तुम्हारी लाइफ में आ जाए जिसको ये पता ही नहीं, जिसको अवेयरनेस नहीं है, तुम कितना भी उसको बोलो वो अल्टीमेटली घूम के तुम्हारे ऊपर ही बात डालेगा. क्या क्या काम करोगे उसके साथ मिलके, जिसने अभी तक ओनरशिप ही नहीं लिया अपनी प्रॉब्लम्स की. जो हमारे पेरेंट्स जो हमको ये बोलते हैं कि लाइफ को ऐसे ही चलाना होता है, ऐसे ही होता है, हमने भी तो ऐसा किया है, उनको इस चीज की कोई अवेयरनेस ही नहीं है कि आपने ये सब किया है तो आप करके खुश थे क्या? नहीं, खुश भी नहीं थे. उनको ये लगता है खुश क्या होता है, ये तो ऐसे ही होता है. ये सुप्रीम लेवल की जो डिनायल है इन लोगों, ये लोग होते हैं इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल. ये वो लोग हैं जिन लोगों का सीरियल वे में रिलेशनशिप की लगी है, एक के बाद एक रिलेशनशिप छूट रही है और वो दे आर नॉट एबल टू कैरी ऑन एंड वर्क ऑन दिस, एंड येट दे विल ट्राई टू फाइंड कि नेक्स्ट टेक्निक मैं क्या सीख सकता हूं ताकि मैं नेक्स्ट लड़की को पटा सकूं. अभी भी उन्होंने ये नहीं देखा है कि मेरे में प्रॉब्लम क्या थी, कि व्हाट स्टेट्स, व्हाट ट्रॉमास, व्हाट वुंड्स आई एम कमिंग फ्रॉम दैट आई नीड टू हील. उनको लगता है कुछ है ही नहीं, ये सारी दुनिया ऐसी होती है, पीपल आर नॉट ट्रस्टवर्दी, पीपल आर यूजर्स, पीपल आर अब्यूजर्स, दूसरों से तो एक्सपेक्टेशन ही नहीं रखनी चाहिए. ये जो लोग, ये जो लैंग्वेज यूज करते हैं ना आज की डेट में आपके सामने, ये जो लोग लैंग्वेज यूज करते हैं ना, these are the people who are not only in insecure attachment style but they are also in denial. kya karoge inke sath milke, kya karoge aise partner ke sath, kaise karoge apni aur unki life ko sort out, aur kyon karoge? question to ye aata hai, kyon karoge? aapko ek husband chahiye ya aapko ek son chahiye, aapko ek bachcha chahiye ya aapko ek like grown up man, a mature man who can take care of you, who can take care of things, aur wo chahiye aapko ek, you want ek ladka chahiye jo abhi bhi apni mother ke pallu ke sath band ke khada hai, jiske muh se ek baat nahi nikal pati hai, sahi galat ko define nahi kar pata hai, aapki needs ko wo define nahi kar pata, aapko ye chahiye? aur agar aapne uske samne kuch is tarah ki baat bhi ki तो दे विल टेल यू कि नहीं, तो हमारी लाइफ, हमारी फैमिली में तो ऐसे ही होता है, यही हमारी ट्रेडिशन है, यही है, वो सब घूम के बाद आपको ही समझा के बैठा देगा, एंड नॉट एक्चुअली फिगरिंग. देख रहे हो ना, यू आर सीइंग द कन्वर्सेशन गोइंग ऑन इन द कम्युनिटी ग्रुप एज वेल ना, दैट वन लेडी वाज टॉकिंग अबाउट कि द शी वांट्स टू वियर वेस्टर्न क्लोथ्स और शी वांट्स टू डू दिस बट द हस्बैंड इज नॉट taking stand in the family, not separating. ye chahiye kya aapko? no, not at all. just because you recognize ki but need to hai na hai na ki koi partner ho, ye chahiye kya? ye partner se aapki wo need fulfill ho jayegi kya? so you would rather be choosing to be in a toxic relationship than living alone, that is what you are saying. kya akele rehne se to yahi better hai na? Not at all. Because I can completely resonate with you. क्योंकि ये सारी चीजें, जो मेरा past ex relationship था, उसमें मैं ये सारी चीजें suffer कर चुकी हूँ. And then I realize कि आप जो ये कह रहे हो कि जो insecure attachment style होता है वो actual में denial mode में होता है, और वो आपको ही blame करके, आपको ही self doubt में डाल के, आपको ही नीचे इतना गिरा के चला जाएगा कि आप समझ ही नहीं पाओगे, फिर आप उसी अपने आप से ही लड़ते रह जाओगे, और आप समझ ही नहीं पाओगे कि आपको relationship पे काम करना है या अपने ऊपर काम करना है. Exactly. So someone who is in secure attachment style is an ideal person. Someone who is on the way to secure attachment style is also a good partner. जो उठ तो गया है, उसने देख तो लिया है, अब वो denial में तो नहीं है at least.
हाँ अभी काम कंप्लीट नहीं हुआ, आप लोगों का भी काम कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन आप लोग अभी इनसिक्योर में पूरी तरह डिनायल में तो नहीं हो, काम कर रहे हो ना, तो यू आर इन इन द मिडिल स्टेट ना राइट नाउ, सो आई कांट कैटेगराइज यू एज एन इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पर्सन, क्योंकि कहीं ना कहीं इस अवेयरनेस का 1-2% फर्क तो पड़ता ही है, बिल्कुल पड़ता है, क्योंकि आपने जैसे अभी बोला था ना कि जो लोग बता देते हैं कि एक दिन में दो दिन में फर्क पड़ा, तो मुझे एक दो दिन में तो नहीं, लेकिन अभी जैसे मैंने आप लोगों के साथ जर्नी अपनी शुरू करी है, तो मैंने अपने खुद के बिहेवियर में और सारी पैटर्न्स वगैरह में कुछ कुछ छोटा छोटा 1-2% चेंजेस देखे हैं। जैसे मेरी मदर के साथ भी मैंने अपना तो रिलेशनशिप खुद से अपनी साइड से, मैं उनकी साइड से अभी भी मुझे वही बाउंस बैक होके बॉल आती है, लेकिन मैं अब उनकी बॉल को कैसे टैकल करना है वो थोड़ा बहुत सीख गई हूँ। अभी भी पूरा तरीके से तो नहीं, बट थोड़ा बहुत मैं सीख रही हूँ उन, क्योंकि वो अपने ऊपर काम तो नहीं कर रही, वो डिनायल अभी में भी तो नहीं डिनायल हो, मोड में है, वो अभी भी हाँ डिनायल मोड में वो है, भी वो अभी भी डिनायल, वैसे ही थ्रो वो करती है डिनायल बॉल मोड, जैसे पहले करती थी। एग्जैक्टली एग्जैक्टली, बट पहले आप डिनायल मोड में थे, अब आप डिनायल मोड में नहीं हो, अभी आप आ गए हो आपका, सो अगर यू फाइंड अ पर्सन फ्यूचर पार्टनर अगर आपका आए जो ऐसे ही मोड में हो, जो डिनायल मोड में हो, लेकिन डेटिंग में, डेटिंग और हनीमून पीरियड में वो अपनी बहुत ही बढ़िया बातें कर रहा है, क्योंकि कहीं तो उसने कोई तो बुक पढ़ ली है, कोई तो चीज से उसने सीख ली, ऐसे बात करनी चाहिए। कैसे पकड़ोगे? नहीं पकड़ पाओगे ना, हाँ सो राइट? क्योंकि नहीं पकड़ पाते, लोग बहुत अच्छे एक्टर होते हैं, लोग बहुत अच्छा ये चीजें सीख जाते हैं, बहुत एक्सपर्ट होते हैं, तो वो कर लेंगे, आपको बेवकूफ बना लेंगे, बन भी जाओ, लेकिन जब 1-2 महीने के बाद हनीमून पीरियड फिनिश होगा, या यू ओनली ट्राई टू हैव सम मीनिंगफुल कॉन्वर्सेशन विद दिस पर्सन, तो आपको समझ में आएगा कि हाँ इससे सुपरफिशियल थोड़ी बहुत बात कर लो तो हो जाता है, लेकिन जैसे ही डीप में बात होनी शुरू होती है बंदा भाग जाता है, ये कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकता। तो आप जब सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल की तरफ कदम रखने लगते हो, जब आपको इन चीजों की इंपॉर्टेंस समझ में आ जाती है, तो आप बेशक वहां अभी नहीं पहुंचे हो, लेकिन यहां भी पहुंचने के बाद आपको समझ में आ जाएगा ये नहीं चलेगा मेरे को, तो इट विल बी वेरी इजी फॉर यू टू स्टेप आउट ऑफ दिस थिंग, टू से नहीं चलेगा, जबकि नहीं होता ना तो चलाने की कोशिश करते। True. तो फिर हो सकता है चेंज हो जाए, हो सकता है ये अच्छा इंसान हो, यू विल कीप बेनिफिट बेनिफिट ऑफ डाउट, कीप गिविंग बेनिफिट ऑफ डाउट टू द अदर पर्सन, अंटिल वन डे यू ओनली गेट बर्न फ्रॉम दिस थिंग, क्योंकि दिख रहा है कि ये बेनिफिट ऑफ डाउट, मैं शायद बोल तो ये रहे थे कि बहुत अपने अब किसी बहुत अच्छी स्टेट से ऐसे बोलने की कोशिश, जैसे मैं तो बहुत उदार इंसान हूं, मैं तो वो दे रही हूँ बेनिफिट ऑफ डाउट दे रही हूँ, लेकिन जब वही खुद ही बर्न हो गए, जब दिखेगा कि भैया ये तो चेंज ही नहीं हो रहा, ये तो वैसे का वैसे ही है, क्योंकि वो सीधा सीधा मैं तो ऐसा ही हूं, तुम्हें लग रहा था कि मैं चेंज यू होगा, आर तो ये राइट। हम तुम ना सोच इस रहे थे। चीज में भी, हम इस चीज में भी अपने आप को ही प्राउड फील कराते हैं कि हम इतने अच्छे इंसान हैं कि हम दूसरे को बार बार चांसेस दिए जा रहे हैं, दिए जा रहे हैं, और हम उसके लिए वेट कर रहे हैं, हम उसके लिए बना रहे हैं, सब कर रहे हैं राइट। हाँ और ये जबकि भी हम एरे रियलाइज नहीं अवॉइडेंस करते कि स्ट्रेटेजी ये ही ना है, तो उसके लिए अच्छा है ना ये हमारे लिए अच्छा है। करेक्ट, ये भी अवॉइडेंस स्ट्रेटेजी ही है, क्योंकि हो सकता है कि वो इंसान आपकी लाइफ में आया ही इसीलिए है ताकि उसका दिल आपसे टूटे और उसकी जर्नी स्टार्ट हो, आप छोड़ोगे तो उसको धक्का लगेगा तो उसकी जर्नी स्टार्ट होगी, इतने दिन से वो डिनायल में, हो सकता है कि आपसे पहले 6 विमेन से वो मिल चुका हो, 7वीं, और उसको अब लग रहा है यार सबके साथ यही हुए जा रहा है, तो कहीं ना कहीं उसको धक्का लगने की जरूरत है ताकि वो इस जर्नी पे जा सके, और शायद आप ही वो इंसान हो जो उसकी लाइफ में लाए गए हो कि आप उसको वो धक्का दे सको, और वो धक्का देने के लिए आप तब ही रेडी हो पाओगे जब आप खुद उस सिक्योर स्टेट में होगे कि मुझे नहीं चाहिए इस तरह की रिलेशनशिप, तब आपको वो डिसीजन लेने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, अदरवाइज जब इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में तो वो डिसीजन लेने में दिक्कत आएगी, अरे इसको बुरा लग जाएगा, अरे ये हर्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा, ओवर कंसिडरेशन, लेकिन वो मेंटेन करके जो आपकी लगने वाली है आगे उस पर कोई ध्यान नहीं है, क्योंकि वो तो लगने ही वाली है, अभी तो उसका तो ध्यान दे लिया कि उसका दिल टूट जाएगा,
उसको बुरा लग जाएगा, दिस इज वेरी रूड, दिस इज दिस दैट, बहुत बहुत अच्छे इंसान बन गए, लेकिन वो कैरी फॉरवर्ड करके कुछ कुछ अपने लिए कुछ अच्छा नहीं कर रहे हो, उसके लिए भी कुछ अच्छा नहीं कर रहे हो। सो जब हम ये जर्नी ले लेते हैं ना, जब हम इससे गुजर लेते हैं, तो हमें समझ में आता है कि हाँ, दिस जर्नी वॉज इंटेंस, दिस जर्नी वॉज वेरी वेरी टफ, लेकिन इस जर्नी से गुजर के आज जो हम बन गए हैं, हम ये देखते हैं कि आई विल, इट वॉज ऑल वर्थ इट। एंड देन व्हेन यू से इट वॉज ऑल वर्थ इट, देन यू डोंट स्टॉप अनदर पर्सन गोइंग थ्रू इट। फिर आपको लगता है कि इसको भी ये करना चाहिए, इसको भी इससे गुजरना चाहिए, क्योंकि ये गुजर के ही, ये हीट और ये इंटेंसिटी से गुजर के ही वो सोना जो है वो निखरेगा। तो आप चाहो कि वो हीट भी ना लगे, वो इंटेंसिटी भी ना लगे और सोना मिल जाए, तो वो तो होता नहीं इस दुनिया में वैसा। तो हम वो ओवर कंसिडरेशन, ओवर केयरिंग उसमें है ना, कि हम बचा रहे हैं, हम किसी को बचा रहे हैं कि उसको ये सब ना, उस वो बचा के कुछ कोई एहसान नहीं कर रहे, उस एक्चुअली में डैमेज ही कर रहे। और अकर्मा, ये आपने जो कहा कि वंस यू आर इन सिक्योर अटैचमेंट, हमको मालूम हो जाएगा कि एट व्हाट पॉइंट इट्स नॉट वर्किंग आउट एंड यू नीड टू स्टेप अवे। हमको किसी से पूछने की जरूरत नहीं कि यू नो मेरे साथ ऐसे होता है। मैं तो ये बोल रहा हूं, नहीं, मैं तो ये बोल रहा हूं कि सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल के पहुंचने की जर्नी में ही आपको ये पता चल जाएगा। आई एम नॉट सेइंग कि वहां पहुंच के पता चलेगा, आई एम सेइंग कि अभी से पता लगना शुरू हो जाएगा। दीज रेड फ्लैग्स यू विल स्टार्ट एज यू बिकम मोर एंड मोर अवेयर, एज यू कीप टेकिंग दिस जर्नी, क्योंकि दिस जर्नी हैपन्स, ये ऐसा नहीं कि 0 to 100 आपका एक कोई स्विच है जो इनसिक्योर था, अचानक से सिक्योर, एक कोई स्विच ऑन कर दिया, अभी आप 100 हो, अभी आप सिक्योर हो गए, ऐसा कुछ नहीं है। 0 to 5 आएगा, 5 to 10% चेंज आएगा, 10 to 20%, जैसे जैसे आप में ये चेंजेस आते जा रहे हैं, आपके रिस्पॉन्सेज, रिएक्शंस चेंज होते जाएंगे, धीरे धीरे आप खुद समझने लगोगे, आप रेड फ्लैग्स जल्दी से आइडेंटिफाई करने लगोगे, रेड फ्लैग्स के ऊपर एक्शन ले पाओगे, चीजें होने लगेंगी अपने आप, इस जर्नी में ही ये चीजें होने लगेंगी। आपको लग रहा है वहां पहुंच के होंगी, नहीं, वहां पहुंच के कुछ नहीं होने वाला। ये रास्ते में ही सब कुछ हो जाने वाला है। इमोशनल इंटेलिजेंस इज नॉट लाइक IQ, इमोशनल इंटेलिजेंस इज नॉट समथिंग यू कैन मेजर एंड पुट अ नंबर, देयर इज नो नंबर, इमोशनल इंटेलिजेंस इज इंफिनिटी, यू विल नेवर रीच देयर, एंड द होल पॉइंट इज टू कीप रीचिंग देयर, द होल पॉइंट इज टू कीप बिकमिंग मोर इमोशनली इंटेलिजेंट एवरी डे, देयर इज नो स्कोर, there is always room for improvement, there is always room to become more emotionally intelligent. So agar aapko lag raha hai main ek din emotionally intelligent ban jaungi, ye sentence hi galat hai. Kab banoge, kab pata chalega, kaun sa score hoga, kaun sa number hoga, 100, 500, 1000, 1 million, what number you are achieving? There is no number. It's just ki aaj main jitni emotional intelligent hu usse kal aur zyada better hogi, और ज्यादा बेटर चीजों को एड्रेस करने लगे, और ज्यादा बेटर हम करने लगे। दिस इज व्हाट इट इज, एंड इट ऑल कम्स विद माइंडफुलनेस एंड अवेयरनेस। इट इज बिकमिंग, इट इज नॉट अचीविंग एनीथिंग, वो बिकमिंग ही अचीविंग है। आई डोंट नो कि ये लैंग्वेज कितनी समझ में आ रही है, कितनी नहीं समझ में आ रही है, बट दैट्स द बेस्ट आई कैन, that's the best way I can explain. So Akarma, I want to give an example of my ek bar case. Ishita se confirm kar lo, Ishita, is this making sense what I'm saying? Yes Akarma, I know there is no numerical number that you can get to, par wo khud hi ko malum hoga that you are making progress, and wo tabhi hoga aapko khud hi ko malum hoga ki पिछले हफ्ते में ये इंसिडेंट पिछले हफ्ते हुआ होता तो मैं ऐसे रिएक्ट करती, और आज हो रहा है तो मैं ये, आप खुद ही में देख रहे हो। इट इज अ क्वालिटेटिव चेंज दैट यू आर एनालाइजिंग इन योर ओन सेल्फ, कि ये नहीं बॉदर कर रहा उतना, और फिर एक हफ्ते के बाद शायद उसका रिएक्शन कुछ और होगा। सो
इमोशनल इंटेलिजेंस में सिंपल वे ऑफ असेसिंग इज व्हाट आई से ऑल द टाइम कि द क्वेश्चन रिमेन्स द सेम द आंसर चेंजेस. ओके इफ मेरे साथ ऐसा हो रहा है मतलब मेरा लेवल ऑफ अवेयरनेस इज नॉट द सेम. सॉरी हां लेवल ऑफ अवेयरनेस विल इंक्रीज बट मेरा लेवल ऑफ अवेयरनेस ऐसा हो रहा है आई एम नॉट बेस्ड ऑन माय सर्कमस्टेंसेस आई एम गेटिंग तो ऊपर नीचे इसलिए हो रहा है क्योंकि आप कर नहीं रहे हो. वो अपने आप हो रहा है ऊपर नीचे तो सबका अपने आप होता ही है. यही तो मैं बोल रहा था इतनी देर से कि अगर अवेयरनेस के साथ नहीं चल रहे हो तो फिर तो वो तो वैसा होना ही था. ऊपर नीचे तो जिन लोगों को ये सब चीजें नहीं पता होती हैं उनका भी होता है. जिसको अगर नहीं पता कि मेरा इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल एंग्जियस प्रीऑक्यूपाइड है या फियरफुल अवॉइडेंट है ऊपर नीचे तो उनका भी होता है. तो ऊपर नीचे आपका भी हो रहा है तो डिफरेंस थोड़ी है कुछ. आपका डिफरेंस तब आएगा जब आप इस चीज पे अपनी अवेयरनेस बना के रखोगे. बना के रखने को हम डूइंग बोलते हैं. तो बिकमिंग के लिए वो डूइंग की अभी तो जरूरत पड़ेगी ना क्योंकि इतने साल की जो हैबिट्स और जो कैरी कर रहे हो उसको ब्रेक करने के लिए अभी तो डूइंग करनी पड़ेगी ना. लेकिन वो प्रैक्टिस करने के बाद वो अवेयरनेस अपने आप को हर समय याद दिलाना पॉज करना रिफ्लेक्ट करना ये सब करना डायरी में लिखना रोज का अपना दिन रिव्यू करो रात को बैठ के कि आज क्या हुआ आज मैंने कैसे रिएक्ट किया आज मैंने क्या दिया. सो क्रिएट सम वेज टू बिकम अवेयर फॉर योरसेल्फ. अगर आपको बुक्स पढ़नी है तो इस टाइप की बुक्स पढ़ो. इसमें ध्यान ज्यादा लगा कि हाउ कैन आई रिमाइंड माई सेल्फ टू बिकम मोर अवेयर. एक्सप्लोर मोर ऑन दिस टॉपिक. इसमें एनर्जी लगाओ ना उसमें वो फालतू की बुक्स पढ़ने में क्यों एनर्जी लगा रहे. यहां लगाओ ये सीखो अवेयरनेस को और ज्यादा कैसे शार्प करना मैं और क्या कर सकती हूँ ताकि आई स्टे अलर्ट मोर अवेयर मोर दिस मोर दैट कैसे करूं. रोज का क्या एक कोई प्रैक्टिस अडॉप्ट कर सकती हूँ क्या ये कर सकती हूँ. देखो रिसर्च करो. मैं इसीलिए आप लोगों को ज्यादा ये चीजें दे नहीं रहा हूं क्योंकि मैं चाह रहा हूं कि आप खुद से ढूंढो. खुद से ढूंढोगे तो इसमें एनर्जी लगाओ. दूसरी चीजों में एनर्जी लगाने के लिए टाइम बचेगा नहीं तो यहां लगाओ. इसलिए मैं सिर्फ पॉइंटर्स दे रहा हूं कि ये करना है. अभी आंसर खुद ढूंढो पर ये करना है. ये मैंने पॉइंटर दिया कि ये करना है. अभी देखो कैसे करना है. यूज दैट टाइम यूज दैट बैंडविड्थ यूज दैट एनर्जी. Throw away those books that you are reading about all these things that are not of use to you. ये अच्छी books खरीदो, अच्छे videos देखो, ये देखो कि किससे सीखना है, क्या करना है. Research करो, group में बात करो एक दूसरे के साथ, पूछो किसी से क्या क्या किया. मैंने खुद से कुछ अगर आया हो तो share करो कि I came across this, this was very nice thing and all that. Share करो इनको, ये इन में time लगाओ, इन चीजों में time लगाओ. तो एक दिन क्या होगा कि ये सब करते करते आपका सेकंड नेचर बन जाएगा. वो एक हैबिट बिल्ड हो जाती है. वो हैबिट बिल्ड करने के लिए जैसे आपको सुबह उठना है प्रैक्टिस करनी है. स्पोर्ट्स वाले होते हैं सुबह का अलार्म लगाते हैं 5 बजे का. पहले तो लगाना पड़ता है ना. नई आदत है ना सुबह 5 बजे उठने की. पता है अवेयरनेस से क्या होता है. अवेयरनेस से नींद तो नहीं खुलेगी. बॉडी को माइंड को आदत पड़ी हुई है ना 9 बजे उठने की. तो अलार्म लगाना पड़ता है. कुछ दिन अलार्म लगाओगे करोगे कुछ दिन के बाद अलार्म की जरूरत नहीं पड़ेगी अपने आप आँख खुल जाती है. तो यू बिकम लाइक दैट. तो बिकमिंग के लिए ये डूइंग करने की जरूरत है. लेकिन इस डूइंग को सिर्फ सीढ़ी की तरह देखो कि एक सीढ़ी है. ये सीढ़ी यूज करके ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पे जाना है. एक दिन ये सीढ़ी भी छोड़ देनी है. प्रैक्टिसेस में मत अटक जाना. प्रैक्टिसेस में अटक जाओगे तो बिकमिंग नहीं हो पाएगी. हमेशा ये ध्यान में रखना कि अभी प्रैक्टिसेस की जरूरत है. अभी कुछ करना है ताकि मैं वहां तक पहुंच सकूं. तो वहां पहुंचने के बाद ये प्रैक्टिसेस भी छूट जाएंगी अपने आप. इट विल बिकम पार्ट ऑफ यू. फिर आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. फिर होने लगेगा ऐसा. फिर आपको ना माइंडफुलनेस अभी जो ध्यान रखना पड़ता है ये होता. आप अवेयर हो जाओगे अपने आप. आपको ये चीजें अपने आप होने लगेंगी. दैट इज व्हेन यू से कि नाउ यू हैव बिकम दैट. अब
सेकंड नेचर बन गया है. अब इसमें कोई स्विच नहीं रहा, अब देयर इज नो ऑन ऑफ बटन. अब आप इसको चाह के भी ऑफ नहीं कर सकते, अब आप चाह के भी अनअवेयर नहीं हो सकते, अब आप चाह के भी वो चीजें कर नहीं ना कर सकते हो, क्योंकि अब अपने आप हो रही है. अब वो सांस की तरह है, वो अपने आप चल रही है. अब आप चाह के भी उसको रोक नहीं सकते, कुछ नहीं कर सकते. वो दिल की धड़कन है, वो अपने आप होगी, कुछ नहीं कर सकते. अब आप उसको इंटरप्ट नहीं कर सकते. वो बनना है. वो बनने के लिए पहले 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 कुछ हैबिट्स एडॉप्ट करनी पड़ती हैं, क्योंकि पुरानी जो हैबिट्स, पुराने जो संस्कार, पुरानी जो चीजें हैं, उनको इंटरप्ट करना पड़ता है. वो इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल के बिहेवियर्स, एटीट्यूड्स, हैबिट्स थी. छोड़ना पड़ेगा उसको, उसको इंटरप्ट करना पड़ेगा. उसके लिए कुछ नया कुछ एडॉप्ट करना पड़ेगा. तो ये ट्रांजिशन पीरियड ऐसा ही होता है. और बहुत रेजिस्टेंस भी फील कर रही हूँ मैं वो नए प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट करने में. हाँ, तो इसीलिए मुश्किल लग रहा है. तो इनिशियल फील करो, क्वेश्चन फील करो, फील करो, उसका आंसर मत ढूंढो. फील करो, फील करो. हर चीज का आंसर ढूंढने की जरूरत नहीं है. ये माइंड की गेम्स होती हैं जो आपको ना उलझा के रखता है इन चीजों में. अच्छा, अब ये रेजिस्टेंस, अब इसका आंसर ढूंढते हैं, अब इसका आंसर ढूंढते हैं. ये जो टेंडेंसी आंसर ढूंढने की लगी रहेगी ना, ये माइंड बहुत शार्प हो जाता है उसमें. आप एक आंसर ढूंढोगे, आपको 10 क्वेश्चन और लाके उसके सामने खड़े कर दे, अब इसका ढूंढो. तो सारी एनर्जी ना इसी में ही लग रही. ये आंसर छोड़ दो. आ रही है रेजिस्टेंस, आ रही है, एक्नोलेज इट. हाँ आ रही है, सो व्हाट, करना तो है ना. क्या क्या मिल जाएगा आपको? अगर आंसर भी मिल जाए कि क्यों रेजिस्टेंस आ रही है, उससे डिफरेंस क्या होगा? करना तो फिर भी पड़ेगा ही ना. जो आपने जो 2 दिन लगाए उसका आंसर ढूंढने के लिए, वो 2 दिन प्रैक्टिस में लगाते. आंसर मिलने से किसी को कुछ नहीं होता. आंसर इज नथिंग. आंसर एंड अवेयरनेस इज नथिंग. ट्रांसफॉर्मेशन मींस अवेयरनेस प्लस एक्शन. सिर्फ एंड सिर्फ अवेयरनेस, सिर्फ एंड सिर्फ आंसर, ये सब बस दिमाग की स्टुपिडिटी है. ये सब आपको उलझाए रखने के तरीके हैं. एक क्वेश्चन के बाद दूसरा, दूसरे के बाद चौथा क्वेश्चन आया, वो बाल में से खाल निकालो, खाल में से फिर बाल निकालो, वो चलता ही रहेगा. इसी को इंटरप्ट करना है. इंटरप्ट इज नहीं ढूंढना मेरे को आंसर, नहीं चाहिए मेरे को आंसर. आई डोंट केयर क्यों रेजिस्टेंस आ रहा है. आई डोंट केयर अबाउट द आंसर. आई एक्नॉलेज रेजिस्टेंस आ रहा है, बट आई एम स्टिल गोइंग टू डू इट. That's the way you are going to interrupt your habit. इसको फीड करते रहोगे, फीड करते रहोगे. क्वेश्चन आ रहा है, उसका आंसर ढूंढना है, फिर से करना है, कुछ चेंज नहीं होने वाला. फंसे रहोगे इसी में. Yeah. The hard truth. Yeah. Yes, Palak. यस. सो एक्चुअली आई वॉज जस्ट सेइंग व्हाट यू हैव सेड. जैसे आपने अभी बात करी थी इमोशनल इंटेलिजेंस की, सो एक बहुत ही मतलब है मेरे ख्याल में जो टाइम से जब से करता रहता कि इस तरीके की फीलिंग. तुम्हारी आवाज काफी ब्रेक हो रही है. इज इट पलक, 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 तुम्हारी आवाज ब्रेक हो रही है. इज इट जस्ट मी और कैन अदर्स कंफर्म इफ शी इज ब्रेकिंग और नॉट? यस अकर्मा, इट्स ब्रेकिंग फॉर मी एज वेल. यस, एम आई क्लियर नाउ? एम आई क्लियर नाउ? हां, और बोलना शुरू करो तो पता चलेगा. हां हां, अभी तो क्लियर है, बोलो. ओके, फिर से स्टार्ट करो. क्या बोल? सो बेसिकली ओके, मैं ये कह रही थी कि जो आपने इमोशनल इंटेलिजेंस की बात करी, सो जब से मैं रिलेशनशिप से बाहर आई थी अपने, तो एक क्वेश्चन मुझे हमेशा बॉदर करता रहता था कि जिस लेवल का प्यार या फिर फीलिंग्स हमेशा मैं उस इंसान के लिए फील करती हूँ, शायद मैं अब दोबारा किसी के लिए ना कर पाऊँ. तो अभी ऐसे ही मैं कुछ दिन पहले बैठ के सोच रही थी यही सारी चीजें, तो सडनली एन आंसर केम टू माई माइंड कि हाँ, ऑब्वियसली नहीं करूंगी किसी और के लिए, वैसा नहीं करूंगी और वैसा ही करना क्यों है. अच्छी बात नहीं है. Exactly. ये अच्छी बात नहीं है तो अच्छी बात है.
हाँ मैं वही आपको बता रही हूँ कि वो जो आंसर मुझे खुद से ही मिल गया। मैं सोच रही थी पहले कुछ टाइम पहले कि आपको और आपसे या नामिका से पूछूं कि इस प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन है, कि ये थॉट मुझे क्यों परेशान करता है, बट मुझे ये खुद ही आंसर मिल गया कि हाँ मुझे नहीं चाहिए सेम चीज। तो मतलब क्यों चाहिए होगी? एग्जैक्टली क्यों चाहिए, क्यों एक्सपीरियंस करना है वही चीज वापस। हाँ, क्योंकि वो तो ऑथेंटिक था ही नहीं ना। एग्जैक्टली कमिंग सो फ्रॉम जो माय एक ट्रॉमाज एंड इनसिक्योरिटीज एंड एवरीथिंग। ना तो वो ऑथेंटिक था ना वो रियल था, तो वो ऑब्वियसली एग्जैक्टली अब इस स्टेज में इनफैक्ट आगे वो दोबारा फील हो ही नहीं सकता, राइट? होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि होना भी नहीं चाहिए। क्योंकि वही बात यही आ जाती है कि अल्टीमेटली यू नो लेट्स से समवन इन देयर इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल इज डूइंग लव बॉम्बिंग एंड दिस एंड दैट व्हिच पीपल डू। तो अब अगर तुम्हें ये चीजें समझ में आ रही हैं कि वो तो सब लव बॉम्बिंग थी, वो तो सब मेड अप था, वो तो सब मैन्युफैक्चर्ड था, लेकिन तुमको वो पसंद बहुत आया। हाँ ये कर सकते हो कि यू यू एक्सपेक्ट कि तुम्हारा जो पार्टनर है वो तुमको वो चीजें शो करे। हाँ तो जेन्युइन वे में एक्सपेक्ट करो ना, जेन्युइन वे में एक्सपेक्ट करो ना कि कोई जेन्युइन वे में जो सही में दिल से ये चीजें कर रहा है, ना कि कर रहा है क्योंकि उसको लगता है कि ये ऐसा दिखाना चाहिए। तो वो तो पहले से ही वो तो गलत ही था, और हम अटक जाते हैं उन चीजों में क्योंकि हमको लगता है कि वो हम उसी को प्यार समझ लेते हैं, हम उसी को, और वो हो जाती है ना एडिक्शन हो जाती है ना कि वो चाहिए। वी हैड अ क्लाइंट लाइक दैट, यूएस की एक बंदी थी, शी वाज आवर क्लाइंट फॉर 3 मंथ्स। उस 3 मंथ्स में 2 मंथ्स हमारे सिर्फ इसी चीज में गए उसको ये चीज दिखाने के लिए कि हाउ मच दिस वाज जस्ट मैन्युफैक्चर्ड। वो इतनी ज्यादा इंग्रेंड थी इस चीज में कि वो इस चीज को देख भी नहीं पा रही थी कि दिस वाज ऑल मैन्युफैक्चर्ड, दिस वाज ऑल अ शो। इनफैक्ट एक और लेडी के साथ हमारी बात हो रही थी हमारी कम्युनिटी में, उसने तो ये चीज एक्सेप्ट भी कर ली कि दिस इज ऑल अ शो, दिस गाय इज पुटिंग अप अ शो फॉर ऑल दीज थिंग्स एंड येट शी इज नॉट कमिंग आउट ऑफ दिस थिंग। मतलब एग्जाम्पल का एक्सटेंट देखो, इसका एग्जाम्पल का मैं एक्सटेंट बताऊंगा तो एक्सटेंट देखो कि क्या होता है कि दिस दिस गाय वॉज मैरिड, दिस गाय वॉज मैरिड एंड ही नेवर टोल्ड हर दैट ही इज मैरिड, और वो उसको बोल रहा है कि आई डोंट बिलीव इन मैरिज, सो आई एम नॉट गोइंग टू गेट मैरिड टू यू, बट योर पेरेंट्स एंड यू वॉन्ट टू गेट मैरिड, सो वाई डोंट यू गो हैड एंड गेट मैरिड, यू गो हैड एंड गेट मैरिड, और हम ये अपना जो है पैरेलली ये कंटिन्यू करेंगे, हमारा जो चल रहा है वो हम पैरेलली कंटिन्यू करेंगे, सो यू जस्ट गो एंड गेट मैरिड। और वो बंदी तैयार भी हो गई उस चीज के लिए, ये करने के लिए, मतलब शी वॉज रेडी टू फक अप थर्ड पर्सन लाइफ फॉर दिस एज वेल, ओनली बिकॉज शी वॉज सेइंग कि वो बहुत ख्याल, वो लव बॉम्बिंग है, ये है वो है, मतलब ऑल दिस वॉज इज, वो रेडी भी हो गई, और बाद में उसको मालूम पड़ा कि दिस गाय वॉज एक्चुअली मैरिड। तो वो कैसे पता चला कि वो जो थर्ड पर्सन था, अब वो थर्ड पर्सन इन लोगों से ज्यादा ही शातिर निकला, उसने कुछ तो बैकग्राउंड चेक किया, बैकग्राउंड चेक में उसको पता चल गया कि इसका अफेयर चल रहा है, और किससे अफेयर चल रहा है वो भी उसको पता चल गया, और उसने ये भी उसको बता दिया कि वो तो मैरिड है। तो इसने फिर उससे काफी दिन तक कन्फ्रंट करने की कोशिश की और वो नहीं हुआ, और फिर वो उसके घर पहुंच गई और उसकी वाइफ को अब पता चल गया कि मेरे हस्बैंड का अफेयर चल रहा है, उसकी वजह से उन दोनों का डिवोर्स हो गया। तो अब ये बंदा उसके ऊपर ब्लेम कर रहा है कि तुम्हारी वजह से मेरा डिवोर्स हो गया एंड शी इज फीलिंग गिल्टी अबाउट ऑल दिस I एंड शी can कीप्स सेइंग totally कि आई get हैव this नेवर, here. Gaslighting, love bombing is नो आपका एक्चुअली gaslighting. पता है उस फेज में ना पता नहीं कुछ व्हाट हो आई एम जाता है सेइंग हमें इज हम कि उसका
हाँ उसका उसका ध्यान इतना इस चीज पे था कि दिस पर्सन इज सो नाइस विद मी, दिस पर्सन केयर्स अबाउट मी, दिस पर्सन लव्स मी सो मच, कि शी इज इग्नोरिंग एवरीथिंग एल्स एंड शी इज ऑल्सो यूजिंग द सेम लैंग्वेज, कि अगर इसके साथ खत्म हो गया तो आई डोंट नो इफ आई विल फाइंड अनदर पर्सन लाइक दिस और नॉट, एंड आई एम सेइंग व्हाई डू यू वांट टू फाइंड अनदर पर्सन लाइक दिस. True. So these are the same kind of feelings I have been through, and then I just realized, अभी भी मतलब 2 साल के इतने काम के बाद जाके अब ऐसी चीजें रियलाइज होने लगी हैं कि क्या कर रही थी मैं अपने साथ और हाउ मच फूल आई एम मेकिंग ऑफ माई सेल्फ. या दैट इज ट्रू. The problem is that one gets attached to that feeling that is happening, that toxic feeling inside you where that you love so much, and woi wo nasha ke jaise takes you back to that same person. I don't even know what healthy love feels like because I have been in so many of these toxic kind of situations that mujhe lagta hai pyar waise hi hota hai, woi feeling aani chahiye andar se. So इसलिए बार बार उसी टाइप के इंसान को ही यू गेट एंटैंगल्ड बार बार. हाँ बिल्कुल बिल्कुल, इसी यही पॉइंट पे मैं अभी थोड़ी देर पहले यही बात बोल रहा था कि आपकी लाइफ में अगर कोई सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल वाला इंसान आ भी जाए तो आप उसको टॉक्सिक बना दोगे, क्योंकि ऐसा ही हुआ है, ऐसा ही होता है, क्योंकि हमें मालूम ही नहीं है, हमारी ये विश है, हमें हम हमें ये चाहिए, लेकिन हमने कभी इस चीज को एक्सपीरियंस ही नहीं किया. जब ये होने लगेगा तो आपको समझ नहीं आएगा कि इसको मैं हैंडल कैसे करूं, क्योंकि हैंडलिंग तो हमेशा टॉक्सिक की ही की है. तो पहले आ तो जाओ, पहले बन तो जाओ, पहले पहले उस चीज को एक्सपीरियंस तो कर लो. जो लड्डू खाने की विश कर रहे हो, पहले वो पहले देख तो लो कि वो क्या होता है. तो नहीं हो पाता है लोगों से, इनसिक्योर अटैचमेंट स्टाइल में आपकी ये विश बनी रहेगी, डिजायर बनी रहेगी हमेशा, और वो होगी ही, क्योंकि लोग टॉक्सिसिटी में इतना फंसे होते हैं. तो अल्टीमेटली यू वांट द ऑपोजिट ऑफ इट, दिस इज जस्ट नेचुरल. एवरी टाइम वी टॉक टू समवन, व्हाट डू यू वांट, उनकी लैंग्वेज यही होती है, आई डोंट वांट दिस, आई डोंट वांट दिस. उनकी लैंग्वेज हमेशा ऑपोजिट वाली होती है कि आई दिस ये वो. तो उन्होंने जो एक्सपीरियंस किया उनको उसका उल्टा चाहिए, लेकिन उसका उल्टा होता क्या है वो उनको नहीं पता. तो हम उनसे ही बोलते हैं, आपको कैसे पता कि आपको ये अच्छा लगेगा, ये उल्टा आप अभी बोल तो रहे हो क्योंकि इस सब चीजों से आप परेशान हो गए हो, तो ये चाहिए, लेकिन यू विल एक्चुअली लाइक इट एंड दिस इज व्हाट यू वांट. हाउ वुड यू नो, दे वोंट, बिकॉज दे हैव नॉट एक्सपीरियंस्ड इट. इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि लाइफ में एक ऐसा फेज आना चाहिए जब आप वॉइड में हो. पहले अपने आप को एम्प्टी करो, टॉक्सिक रिलेशनशिप्स के बाद एक ब्रेक लगाओ, टेक 2-3 मंथ्स ब्रेक फ्रॉम डेटिंग एंड रिलेशनशिप्स एंड ऑल दैट. पुट योर सेल्फ लाइक जस्ट लॉक योर सेल्फ इन अ रूम एंड वर्क ऑन योर सेल्फ. छुट्टी ले लो इस चीज से थोड़े दिन के लिए. इट डजेंट हार्म टू टेक अ ब्रेक फ्रॉम ऑल दीज थिंग्स एंड क्रिएट दैट स्पेस सो यू कैन वर्क. कोई जरूरी नहीं है कि इस पे काम करते करते मैं टाइम पास कैसे करूं, तो टाइम पास के लिए कुछ यही कर ले. सो पालक वाज सेइंग, तो मतलब हम डेटिंग ना करें, मत करो. व्हाट इज द प्रॉब्लम इन दैट, मत करो कुछ टाइम के लिए डेटिंग, वर्क ऑन योर सेल्फ. आप जिम जाते हो, आप रोज एक्सरसाइज करते हो, बीमार हो जाते हो, कुछ दिन बीमार हो जाते हो, डॉक्टर बोलता है बेड रेस्ट लेने के लिए, तो नहीं लेते क्या? फिर डॉक्टर को बोलते हैं लेकिन मेरे को तो जिम जाने की आदत पड़ी है, मेरे को तो जाना है. तो टेक अ ब्रेक, व्हाट इज हार्म इन टेकिंग अ ब्रेक? डोंट यू टेक ब्रेक फ्रॉम वर्क ऑल्सो? जब इतना बिल्ड हो जाता है, यू गो ऑन अ 1 month holiday, 2 weeks holiday, डोंट, आरंट यू ऑल इन द हैबिट ऑफ टेकिंग ब्रेक्स फ्रॉम ऑल दीज थिंग्स? तो इससे अगर 2-3 महीने के लिए ब्रेक ले लिया तो इतनी बड़ी बात क्यों बना रहे हो अपने दिमाग में? इस चीज को क्या हो जाएगा? 2-3 महीने डेट नहीं करोगे, 2-3 महीने अपने ऊपर काम करोगे, व्हाट इज द बिग डील? बिग डील एक्चुअली खुद की साइड से नहीं होती, बिग डील फैमिली बना देती है.
बिकॉज ऑफ प्रेशर एंड ऑल. पर झेल तो आप ही रहे हो ना, फैमिली बना देती है तो बना दे, हाँ तो बस झेलना तो वही आपको है. ही है ना. शादी आपके पेरेंट्स तो नहीं करने वाले ना, शादी तो आप ही करने वाले हो ना. वो बस लगता है कि टाइम चला जा रहा है, कुछ हो क्यों नहीं रहा, दैट ऑल दोस थिंग्स, आई एम हाँ गेटिंग ओल्डर, ऑल ऑफ दैट. हाँ So in 2-3 months you will be probably 2-3 months older, but you will be lot wiser. Correct. Yeah. हाँ, तो that's a chance you have to take. तो ये सब जो excuses और जो reasons आप दे रहे हो वो तो हमने बहुत सुने हुए हैं पहले, ऐसे कुछ ऐसा कुछ नया नहीं है इसमें. तो ये reasons छोड़ दो देने, अपने आप को भी ये reasons छोड़ दो देने. मिल क्या रहा है आपको ये reasons देके कि पेरेंट्स प्रेशराइज कर रहे हैं या टाइम जा रहा है? तो क्या टाइम जा रहा है तो क्या, तो मतलब किसी के साथ भी हो जाएगा. तो है तो है, जा रहा है तो जा रहा है, प्रेशर कर रहे तो कर रहे, सो व्हाट. यू हैव टू आस्क दिस क्वेश्चन टू योरसेल्फ, सो व्हाट. आई शुडंट बी द वन आस्किंग यू दिस क्वेश्चन, यू शुड बी द वन आस्किंग दिस क्वेश्चन टू योरसेल्फ, सो व्हाट. इफ दे आर प्रेशराइजिंग यू, सो व्हाट. If your time is going, so what? Actually, they just give those kind of reasons ki aage jaake jitna late karoge. मैं फिर भी वही क्वेश्चन पूछूंगा, सो व्हाट. क्या हो जाएगा आगे जाके लेट करोगे तो क्या हो जाएगा, क्या इट्स मतलब क्या हो जाएगा. हाउ हाउ इज एनी ऑफ दिस डेस्परेशन सॉल्विंग एनी ऑफ योर प्रॉब्लम, हैज इट सॉल्व योर प्रॉब्लम. अगर हो जा रही होती तो कुछ प्रॉब्लम ही तो बढ़िया था, फिर तो करते रहते, फिर हम बात थोड़ी कर रहे होते, आप यहाँ थोड़ी होते, मेरे से थोड़ी बात कर रहे होते, लाइफ एंजॉय कर रहे होते. बीच में कट गई. आई वाज सेइंग कि वो बस ये रीजन देते हैं कि आगे जाके जितना लेट करोगे उतना बायोलॉजिकली मतलब लड़कियों की साइड से बीइंग अ मदर एंड सब वो दिक्कत आएगी. हाँ करेक्ट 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 है. सो व्हाट, सो व्हाट इज व्हाट आर यू गोइंग टू डू, यू जस्ट गेट मैरिड टू एनीबॉडी just so you can become a mother on time. ये सब सी बातों को ना थोड़ा सा इवेल्युएट करना सीखो. ऐसा नहीं किसी ने कुछ भी लॉजिक गलत सलत दे दिया. लॉजिक बढ़िया है, एकदम करेक्ट लॉजिक है, मतलब मेडिकल फैक्ट है. तो क्या करूं इस लॉजिक का, how is this useful? Another thing that comes to mind is, what if the person I met is the one, you know? So if I don't act now, so I may lose that person. उसकी वजह से डेस्परेशन आ जाती है और उल्टा ही हो जाता है एक्चुअली. सो डजंट हेल्प इन एनी वे. आई एम नॉट आस्किंग यू टू नॉट मीट पीपल एंड नॉट डू दिस एंड दैट. आई एम सेइंग कि डोंट डू इट. अगर आपको 2-3 महीने की छुट्टी लेनी है तो लो, अगर आपको लोगों से बात करनी है तो करो. क्वेश्चन आपका ये था किसको बात करनी चाहिए, किसको नहीं बात करनी चाहिए, लड़के को करनी चाहिए, लड़की को करनी चाहिए, ये है वो है, ये सब बेकार की बात. ये सब ये लैंग्वेज नहीं है. आपको करनी है तो करो, आपको कोई पसंद आ रहा है, आपको इनिशिएट करनी है तो करो. अगर वो बंदा नहीं इनिशिएट बैक कर रहा है, ठीक से इनिशिएट बैक नहीं कर रहा है, आंसर नहीं दे रहा है, लाइक आई टोल्ड यू ना कि व्हाट इज द साइन ऑफ अ सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पर्सन. अ सिक्योर अटैचमेंट स्टाइल पर्सन इज एन इमोशनली इंटेलिजेंट पर्सन. उसने नहीं इनिशिएट की तो नहीं की, जो भी रीजन, कुछ भी रीजन रहेगा, लेकिन आपने इनिशिएट की है. कोई इमोशनली इंटेलिजेंट मैच्योर इंसान होता है, ढंग का जवाब तो देगा ही ना.
नहीं जवाब दे रहा है अगर ढंग का, तो आपको समझ में आ गया ना, बस इतना क्यों एनालिसिस करना है? एनालाइज, एनालाइज, हाँ एनालाइज इवेंट जो हो रहा है उसको एनालाइज करो, जो अभी तक हुआ ही नहीं है उसको एनालाइज मत करो। करने का मन हो रहा है किसी के साथ, इनिशिएट करने का मन हो रहा है, बात करने का मन हो रहा है, करो। अगर अगर वो, अगर वो इस एंगल से आ रहा है कि नहीं लड़कियों को तो इस तरह से नहीं करना चाहिए, लड़कों को इस तरह से करना चाहिए, ऑल दैट, सो ये मेंटेलिटी का जो इंसान है, डू यू रियली वांट दिस पर्सन टू बिकम योर हस्बैंड? नो, दैट्स अ क्वेश्चन आई एम आस्किंग। वो आज आपको अपनी मेंटेलिटी इस पॉइंट में दिखा रहा है, कल और 10 चीजों में दिखाएगा, लड़कियों को ये नहीं करना चाहिए, लड़कियों को ऐसे रहना चाहिए, वैसे रहना चाहिए, तो जो जो रियली आपको मिल नहीं, आपको रेड फ्लैग दिख नहीं गया ऑलरेडी इसमें? अगर किसी ने आपकी इनिशिएशन पे, मतलब कोई कोई अगर लड़की आके किसी लड़के को अगर कुछ बोल रही है तो वो तो अच्छी बात है ना, मतलब वो तो कॉम्प्लीमेंट वाली बात ही है ना। अगर उसमें वो लड़के में अगर ऐसा आ रहा है कि लड़कियों को ये नहीं करना चाहिए, लड़कियों को नहीं करना चाहिए, तो आपको ऑलरेडी समझ में आ रहा है ना कि ये किस किस मेंटेलिटी से ये आता है इंसान। कल को आपको वो कितना डिफेंड करेगा अपने पेरेंट्स के सामने या सोसाइटी के सामने, आपकी चॉइसेस को कितना डिफेंड करेगा, आपको समझ में आ रहा है ना? अकर्मा, इसमें एक मेरा क्वेश्चन है, जैसे मतलब ये जो हम बोलते हैं कि ऑब्वियसली डिफेंसिवनेस वगैरह कैसे आएगी, पर जो स्टार्टिंग का जो फेज होता है, जिसे हम अगर क्लियर क्वेश्चंस भी पूछे तो कई बार बंदा उसमें भी हाँ ही बोलता है कि हाँ नहीं मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है, तुम कुछ भी पहनो, मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है, तुम कहीं भी जाओ, मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है, तुम जैसे रहना वैसे रहो। लेकिन बाद में जाके जब धीरे धीरे चीजें और वो होती हैं, तो 5-6 महीने बाद जाके पता चलता है नहीं, ये तो टेस्ट करो ना, तो टेस्ट करो ना, फिर करो ना, वो पैसे पहनो ना, वैसा करो जैसे आप टेस्ट करो, तो नहीं तो वो जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला फेज होता है उसमें वो नहीं ओके ही होता है, उस फेज में वो ओके ही होता है, क्योंकि तब तक उसकी फैमिली इन्वॉल्व नहीं हुई हुई होती, वो शादी के बाद ही चीजें पलटती हैं। वो कोई बात नहीं, वो लेकिन ना मैं बता रहा हूँ, आई एम टेलिंग यू दिस कि ना जरूरत नहीं होती है। मेजोरिटी ऑफ पीपल एक्चुअली डू नॉट इवन इवेल्युएट दिस थिंग। ये प्रॉब्लम उसकी नहीं है, ये प्रॉब्लम क्या, मेजॉरिटी ऑफ पीपल हु आर डूइंग डेटिंग उस सिनेरियो में ना बातें कर, किस रेस्टोरेंट में जाएंगे, क्या पसंद है, कौन सी मूवी, कहाँ पे ट्रेवलिंग करेंगे, ये वो, इतनी सुपरफिशियल बातें होती है ना। इससे बाहर निकलो, आपको ना एक ट्रेवल बडी नहीं चाहिए, आपको हस्बैंड चाहिए जो आगे 50 साल चले। हाँ तो थोड़ी डीपर बातें करो, टॉक अबाउट किड्स, टॉक अबाउट हाउ, टॉक, एक मिनट मैं पूरा करूं सेंटेंस। हाँ श्योर हाँ, सो आई एम सेइंग कि अप्रोच मैच्योरली, कि ये शादी की बात हो रही है, वो कुछ लोग बोलते हैं कि द पीपल स्पेंड मोर टाइम एंड एनर्जी इन प्लानिंग देयर वेडिंग देन प्लानिंग देयर मैरिज। तो आगे कैसे रहना है, अलग रहना है, साथ में रहना है, पेरेंट्स कैसे हैं उसके, फैमिली कैसी है उसकी, बैकग्राउंड क्या है उसकी, थॉट प्रोसेस क्या है, बच्चों को लेके उसकी थॉट प्रोसेस क्या है। अगर आप दोनों को पता है कि आप डेटिंग कर रहे हो शादी के प्रोस्पेक्ट के एंगल से, तो मीट विद देयर पेरेंट्स, मीट विद द फैमिली, एंड डोंट लीव दिस फॉर टू लॉन्ग। व्हाई? अगर वो आपको अपनी फैमिली से मिलवा नहीं रहा है, उसको हिचकिचाहट हो रही है, कुछ हो रहा है, ये सारी चीजें, ये रेड फ्लैग्स आइडेंटिफाई करने शुरू करो। जब दो लोगों को पता है कि हम तो, आप मान लो शादी.com या जीवन साथी से आप मिल रहे हो, तो वहां पे तो दोनों शादी के लिए ही आए हैं ना, तो 2-3 डेट्स के बाद अगर ठीक लग रहा है तो मीट विद द फैमिली, एंड व्हाई नॉट मीटिंग विद द फैमिली? अगर ये लग रहा है आगे चल के फैमिली के साथ देखना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, तो 6 महीने तक क्यों उसको टरकाना है उस चीज को? अगर उसको ये लगता है कि आप अगर इनिशिएट भी कर रहे हो कि हमें फैमिली के साथ एक बार मैं मिलना चाहती हूँ, करना चाहती हूँ, अगर वो तरका भी रहा है कि नहीं पहले हम एक दूसरे को जान लें, ऑल दैट, इनिशिएट क्या जानना है बताओ, जानो,
don't just talk about restaurants and movies and travel and this and that and clothes and all those things. Talk something meaningful. Talk, get to know this person, ki how this person handles crisis. Ask him some of his life stories. Ask him ki kaise kya hai, how this person handles problems and all that. Or agar meri life mein to koi problem aati nahi, meri life mein to sab kuch badhiya hai. That is a language of an avoidant person. Aisa koi insaan nahi hai jiski life mein koi problem nahi aati. तो आपको ही बात करना समझना पड़ेगा ना कि किसी को आप जॉब के लिए इंटरव्यू करते हो, किसी का कैसे करते हो. यू टॉक अबाउट थिंग्स, यू ट्राई टू इवैल्यूएट कि हाउ फिट दिस पर्सन इज. यू प्रोबेबली आर मोर क्वालिफाइड टू इंटरव्यू समवन फॉर जॉब देन इंटरव्यू समवन फॉर योर ओन मैरिज. क्यों ऐसा है ये क्वेश्चन अपने आप से पूछो. क्यों हिचकिचाहट है आपको टफ क्वेश्चंस पूछ लेने में? क्यों नहीं पूछ रहे हो? क्या बचा रहे हो? एक्चुअली द एडवाइस आई एम गेटिंग इज दैट इनिशियल फेजेस में नहीं पूछना चाहिए. डोंट बी सो वल्नरेबल. इज दैट राइट? बट व्हाई वेट? मेरे हिसाब से ये है कि व्हाई शुड आई वेट? अगेन किन लोगों से आपको एडवाइस मिल रही है? ये पहले ये देखो, ये कौन है ये लोग जो आपको ये बोल रहे हैं, और आर दे हैप्पी विद, उनकी लाइफ सॉर्टेड है उस चीज से? या वो तो मालूम नहीं. हाँ, पर जो भी सिंगल होते हैं सब उनको एडवाइस देते रहते हैं ना कि ऐसा करो वैसा करो तब हस्बैंड मिलेगा. हाँ, तो ठीक है, वो देने दो, वो करने दो. जो लोगों के ऊपर आप रोक नहीं लगा सकते, उनका मुंह है वो तो बोलेंगे, लेकिन वो कौन बोल रहा है, उसका क्या इसमें मतलब, बोलने वाला जो है वो खुद खुश है क्या इस एडवाइस से? Have they applied it themselves? Is this what you have done? Is this how you found your husband or your wife? And are you happy? Sir, good afternoon. At age of 35, parents, sister, brother, and just what Palak was saying, family pressure. And then physical issue like hypothyroid, so baby, that thing. Those two pressure was main. And third was like, why you are not asking more questions? Because how better you can get? So own people will tell you that you are not worth. So we do make mistakes, but yes, and then suffer for 10 years, 15 years, 20 years. It doesn't matter. You are married, you got married. Ki 25 saal mein, 30 saal mein, 35 saal mein, 40 saal mein. कभी पे भी जाओ, एक दो तीन मिस्टेक ऐसे तो होता ही है, लेकिन कैसे हम उसको उभरे, तो उसी का जर्नी जैसे अभी हम कर रहे हैं दो साल से आप लोगों के साथ, ओवरथिंकिंग से इनवर्ड थिंकिंग का. हाँ सर, करेक्ट. सो नाउ यू गाइस एटलीस्ट आर डूइंग इनर वर्क ऑन योरसेल्फ. ये टॉपिक तो आपको मालूम ही है ना. व्हाई यू आर नॉट टॉकिंग अबाउट दिस टॉपिक विद योर फ्यूचर पार्टनर कि हाउ डू दे वर्क ऑन देमसेल्व्स? और अगर वो आपको ये पलट के बोल रहा है इंसान कि मुझे तो जरूरत ही नहीं है, सर, सब सॉर्टेड है, मुझे तो, मैं तो ये सब करता ही नहीं. आजकल सब YouTube चैंपियंस हैं, दे ऑल नो एग्जैक्ट द करेक्ट कोट एंड एवरीथिंग. आई नो माय ओन, आई एम वर्किंग ऑन इट, इट्स अ लॉन्ग टर्म जर्नी, बट आई एम ट्राइंग टू आइडेंटिफाई बिटवीन द रेड फ्लैग्स एंड ग्रीन फ्लैग्स नाउ बिकॉज़ आई एम लर्निंग. Correct. So, आप लोगों ने वर्कशॉप की है, यू आर डूइंग द अनस्टक एंड जीएसपी एंड ऑल दैट. आपको पता है कि किस तरह की वर्क और क्या आप लोग कर रहे हो. वो कुछ भी कर रहा है, उसने यूट्यूब से देखा है, बुक्स पढ़ी हैं, कुछ भी किया, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया. आगे के क्वेश्चन तो पूछो. सिर्फ ये पूछ लिया आपने कि हाँ हाँ मैं तो यूट्यूब से बढ़िया. अरे गो डीपर, स्टॉप हैविंग सुपरफिशियल कॉन्वर्सेशंस, मेक द अदर पर्सन comfortable by doing these kind of conversation. किसी भी इंसान का सही character तभी निकल के आता है when that. So your until voice. Everything. Hello, am I audible now? Am I audible? Yes, sir.
तो आई एम सेइंग कि एनी पर्सन्स रियल कैरेक्टर कम्स आउट व्हेन देयर बैक इज अगेंस्ट द वॉल. जब सब बढ़िया चल रहा होता है, जब सब कुछ ठीक है एंड ऑल दैट, तब तो सब कोई कैसे भी हो सकता है. जब एक्चुअल जो किसी इंसान का कैरेक्टर निकल के आता है, जब कोई ट्रबल्ड सिचुएशन होती है, ऑब्जर्व हाउ दे हैंडल क्राइसिस, ऑब्जर्व हाउ दे हैंडल प्रॉब्लम्स, ऑब्जर्व देयर बिहेवियर, ऑब्जर्व कि अगर उनकी लाइफ में क्या वो काम की अपनी कोई प्रॉब्लम्स आपके साथ डिस्कस करते हैं, क्या वो बताते हैं कि उनके काम पे क्या चल रहा है, क्या वो आपके साथ कुछ डिस्कशन करते हैं कि उनके घर में क्या प्रॉब्लम है, उनकी किसी के साथ या फ्रेंड्स के साथ कुछ भी डिस्कशन कर रहे हैं, या उनका ये रहता है नहीं नहीं आई डोंट वॉन्ट टू बॉदर यू विद ऑल दीज थिंग्स. हाउ ओपन द पर्सन इज टू शेयर वॉट इज गोइंग ऑन इन देयर लाइफ विद यू. Check all these things. Yes, sir. That is what I learned. Like exactly, I don't know who is at which age group, but be 25, 35, 46 or 56 or first, second, third or fifth, whatever relationship you are in, we can always ask that question as early as we can. Like it is never late to ask such questions. Exactly. अब अगर हम अपने क्लब का एग्जाम्पल लेते हैं तो yesterday one guy he posted something in the group all the problems. So he just only recently joined. अभी उसका इंटरव्यू अभी दो दिन पहले ही हुआ है. He just recently joined and he is posting. He is posting all these things in the group where he doesn't even know you all guys and all that. So insecure attachment style में जो इंसान रहता है वो एक इमेज प्रोजेक्ट करके रहेगा कि मेरा तो सब कुछ बढ़िया है. उसकी लाइफ में कितनी लगी होगी ना, कितने भी रायता फैला होगा, वो एक इमेज प्रोजेक्ट करके रखेगा. तो समबडी हु इज नॉट अफ्रेड टू शेयर कि हाँ मेरी लाइफ में भी प्रॉब्लम है, मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं है एंड आई एम ओपनली डिस्कसिंग दिस एंड ऑल दैट. वुडंट यू वॉन्ट अ पर्सन लाइक दैट टू नो मोर, दैट पर्सन हु इज रेडी टू शेयर, आपके पूछे बिना भी वो अपना बता रहा है अगर, इजंट दैट शोइंग यू, isn't that a different person than 10,000 other people that you have met who keep masking themselves? Difference aapko dikh nahi raha hai yahan pe. This is the work that we are doing in the background to filter out these people and making sure ki only the right candidate come through. Aap log kitna time laga rahe ho in logon ko janne mein? That is my question. Hum log to la rahe hai लोगों को, लेकिन आप लोग कितना इनिशिएट कर रहे हो किसी को जानने में, किसी से बात करने में. और अगर अभी भी यही क्वेश्चन बना रहता है कि ऐसा ही है, बाहर के जो भी एक्सपीरियंसेस आपके हुए हैं किसी के साथ, अगर वो एक्सपीरियंसेस यहाँ पे भी प्रोजेक्ट करके वैसे ही बात करने वाले हो तो कुछ डिफरेंस नहीं आएगा. ओशो की एक स्टोरी थी, ओशो की स्टोरी में आई विल जस्ट से दैट एंड देन वी विल रैप दिस अप, आई थिंक काफी लंबा हो गया. तो ओशो की एक स्टोरी थी, उसमें ही टॉक्स अबाउट कि एक गांव में एक बहुत बूढ़ा इंसान होता है, वो बैठा होता है और एक इंसान उसके पास जाता है, उससे पूछता है कि मैं इस गाँव में शिफ्ट होने के लिए आ रहा हूँ, बट बिफोर आई डू दैट आई वॉन्टेड टू नो कि इस गाँव के लोग कैसे. तो वो उससे पूछता है कि आपको क्या लगता है दुनिया में लोग कैसे होते हैं. तो उसने बताया कि दुनिया में लोग बहुत चोर टाइप के होते हैं, मेरे को तो सब लोगों ने यूज किया है, मेरा बहुत पैसा ले गए, चोरी कर लिया, मुझे बेवकूफ बनाया, तो सब लोग चोरी होते हैं. और तो बोलता है इस गांव में तो उससे भी बड़े बड़े चोर हैं, आप यहाँ पे मत शिफ्ट करो. फिर दूसरा एक इंसान उसी बूढ़े के पास आता है, तो उससे पूछता है कि मैं इस गाँव में आ रहा हूँ कैसे. तो वो पूछता है, बोलता है कि कैसे आपको लोग मिले हैं आज तक लाइफ में. तो मुझे बहुत अच्छे लोग मिले हैं, बहुत प्यार से, मैं जिस गांव से अभी शिफ्ट हो रहा हूँ, मेरा तो छोड़ने का मन भी नहीं था, वो लोग इतना मेरे को प्यार से रखते थे, बट कुछ काम की वजह से मुझको वहां से शिफ्ट होना पड़ रहा है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे आ रहा हूँ. तो बोलता है यहाँ इस गाँव में तो आपको उससे भी बेटर लोग मिले, आ जाओ. इफ दिस स्टोरी टेल्स यू समथिंग देन दैट्स इट. अगर इफ दिस स्टोरी स्टिल डजंट give you an answer, then I think that's what it is. Keep. हम जैसा जैसा हमें दिखाई देता है वैसे ही दिखाई देते हैं.
तो हम एक एक्सपीरियंस को प्रोजेक्ट करते हैं दूसरी जगह पे, तो वैसे लोग मिल जाते हैं, और दूसरी तरह से प्रोजेक्ट करते तो वैसे भी मिल जाते हैं। तो इट्स अप टू अस कि ये नए गांव में हमको कैसी शुरुआत करनी है, दैट इज आई लीव इट टू यू ऑल। सर विल इट नॉट डिपेंड कि मुझे पहले कौन मिलता है वो पेड़ के नीचे। चलो नामिका, डू यू वांट टू से एनीथिंग? आई एम डन, देन वी कैन रैप अप।